जो सीख ले गुरु को ज्ञान अगाध, शिष्य वही जो सीख ले गुरु को ज्ञान अगाध, भक्ति भाव मन में रखे चलता रहे अबाध। एक्सीलेंसीज, डिग्निटरीज, लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम टू द टीचर्स डे सेलिब्रेशंस। वी आर वेरी हैप्पी टू हैव यू ऑल हियर विद अस टुडे ऑन दिस ब्यूटिफुल डे which celebrates the incredible relationship between the students and the teachers. Our chief guest and key speaker of the occasion, Professor Balwant Lal Shantilal Jani sir, our honorable vice chancellor, Professor Neelima Gupta madam, our director of faculty affairs, Professor Ajit Jaiswal sir, director of students affairs, Professor A.D. Sharma sir, Director Academic Affairs, Professor Naveen Congo sir, Proctor of the University, Professor Channa Bain, all the worthy directors, deans, and head of the departments, my faculty colleagues from the university, research scholars, and dear students. We are very happy once again to welcome you all here. A very warm welcome and a very warm good afternoon. There's a beauty by which all things are beautiful. There's a beauty, Keats Shell says, there's a beauty by which all things are beautiful. And today we celebrate the beauty of teaching, the dedication, passion, and wisdom that our teachers bring into our lives every day. Let us carry that sense of beauty and gratitude in our hearts as we continue with today's program. Now, I request my worthy guest, chief guest, and you know, director sir, to please light the ceremonial lamp of learning and offer our floral tributes to Ma Saraswati, our worthy founder and great teacher, Dr. Sir Hari Singh Gaur, and the beacon of academic excellence, Dr. Sarvapalli Radhakrishnan. I also request Dr. Kiran Arya, Assistant Professor, Department of Sanskrit, to make the occasion happier by Saraswati Vachan, madam. Om Shraddhayagnihi Samidhyate Shraddhayahuyate Havihi Shraddham Bhagasya Murdhani Vachasa Vedayamasi प्रियं श्रद्धे ददतः प्रियं श्रद्धे दिदासतः प्रियं भोजेषु यज्वस्विदं उदितं कृधि यथा देवा असुरेषु श्रद्धा मुग्रेषु चक्रिरे एवं भोजेषु यज्वस्वास्माकमुदितं कृधि श्रद्धां देवा यजमाना वायुगोपा उपासते श्रद्धां हृदया कूत्या श्रद्धया विन्दते वसु श्रद्धां प्रातर्हवामहे श्रद्धां मध्यन्दिनं परि श्रद्धां सूर्यस्य निमृचि श्रद्धे श्रद्धापये हनः श्रद्धयाग्निरग्निश्रद्धया श्रद्धयाग्निः समिध्यते समिध्यते अग्निः श्रद्धया श्रद्धयाग्निः समिध्यते अग्निः समिध्यते समिध्यते अग्निः अग्निः समिध्यते समिध्यत इति समिध्यते। थैंक यू सर, थैंक यू मैम। टू वार्मली वेलकम ऑल प्रेजेंट एंड सेट द स्टेज फॉर आवर सेलिब्रेशंस, I now invite the Director of Faculty Affairs, Dr. Jaiswal sir, to please deliver welcome address. Sir. Thank you very much, madam. Well, a wonderful day to all of you, respected Vice Chancellor madam, chief guest, guest senior professor, professor, registrar, director, dean, teachers and dear friend. I know it's really a great moment for all of us. We gather here today to celebrate the individual who has shaped our life, who has altogether known as shaped our mind and our future. Teachers' Day is known to be a special occasion to honor those who have dedicated their life
to educate and inspire the next generation. I am truly honored to be here in the presence of our esteemed chief guest, Professor Balwant Rai Sandilal Janiji, whose contribution to the field of education have been immense. His wisdom and experience continue to inspire all. I would also like to extend a warm welcome to our respected Vice Chancellor Madam, whose illustrious career has been a beacon of inspiration for countless educators. Under her leadership, our university continued to soar to a new high. Madam, your vision and leadership has been instrumental in fostering a conducive environment for learning and to bring the university to a new height. And I also like to extend a warm welcome to all the academicians and administrators who have graced this occasion with their presence. I especially extend my special welcome to our esteemed faculty member. Your tireless effort in imparting knowledge and nurturing young minds are truly commendable. We have to appreciate that. You are the backbone of our institutions, and your dedication inspired us all. Teachers are known to be the cornerstone of our society. They are the architects of future Bharat and shaping the minds of tomorrow's leadership. In short, I will say that the main instrument of Vikshit Bharat is nothing more than it depends on the teachers. They have taught us not only academic subject, but also valuable life lessons that will stay with us forever. They have installed in us a love for learning, a sense of responsibility, and a desire to make a positive difference in the world. Let us remember a particular patient's guidance, the unwavering support, and the inspiration they have provided. Let us express our gratitude for their dedications and commitment to their professions. As we celebrate Teachers' Day, let us also recommit ourselves to the noble professions of teaching. Let's strive to be the best educator we can be, to inspire our students, to make it a positive difference in their lives. At last, I will end my introductory welcome address with the statement on whose name we are celebrating this particular day, that is on the statement given by Dr. Sarvepalli Radhakrishnan ji. True leaders, true teachers are those who help us think for ourselves, who really help us to think for ourselves. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat, Jai Gorsa. Thank you, sir, for such a warm welcome. Friends, Dr. Sarvepalli Radhakrishnan was one of many people, many individuals who started their journey, their life's work alone. That the work was uplifting the Indian knowledge tradition. And over the years, people kept on joining and joining, and the legacy continued. We are blessed here to have with us one such man who similarly started his journey furthering the cause of regional literature, furthering the cause of Indian tradition and knowledge systems, trying to nurture fresh seeds of knowledge. Friends, though Dr. Balwant Lal Shantilal Jani sir is a name that needs no introduction, but I take this moment as a privilege to honor him. Known to us all as a guiding light in the world of education and literature, Dr. Jani has dedicated over 36 years to shaping minds, preserving culture, and inspiring generations. As Yeats once said, W.B. Yeats is a very famous romantic poet, he said, "Education is not the filling of a pail. Education is not the filling of a pail, but the lighting of a fire." Dr. Jani has not only lit that fire in his students, but has fanned it into a bright flame that continues to burn across the landscape of academia, across the landscape of Gujarati literature and beyond. In his distinguished roles as Chancellor to many university, and we are proud that he has been Chancellor to our university also, Dr. Jani has tirelessly championed the cause of education, and very significantly, which is always forgotten, culture. Culture which gives us roots to stand, without which we'll fall.
His contributions to the preservation of ancient texts, diaspora literature, and Indian knowledge systems reflect his deep belief in the enduring power of words. As Robert Frost said, poetry is when an emotion has found its thought. I repeat, poetry is when an emotion has found its thought and the thought has found words. Thought has found words. Dr. Jani has endured that the profound, ensured that the profound emotions and stories of our heritage continue to find their voice. So friends, please join me in welcoming Dr. Jani sir as he delivers his address on a very relevant and important theme, Adhyapak, Dharma, Karma or Marma. Sir, please. Please give him a huge round of applause. यह मेरी श्रद्धा भूमि और शिक्षक दिवस पर खास वक्तव्य के लिए आना हुआ, इसलिए प्रारंभ में ही यूनिवर्सिटी की कुलगुरु आदरणीय नीलिमा जी के प्रति मेरा ऋण भाव प्रकट करता हूँ। यह हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी व्यक्ति की वजह से, उनके स्थापक की वजह से, उनके सिद्धि लक्ष्मी की दान की वजह से न सिर्फ हमारे देश में, विदेश में भी उनका बहुत बड़ा नाम है। हमारे पूर्व छात्र आज भी यूनिवर्सिटी के साथ अपना संवाद रखते हैं और यूनिवर्सिटी में कई बार नीलिमा जी के वक्त समय में ही हमारे सब साइंटिस्ट को एक बार निमंत्रित करके, जो अध्यापक रहे और विज्ञान के विषय में देश विदेश में उन्होंने कीर्ति कमाई, ये लोगों का भी सम्मान करने के लिए एक बार बुलाया था। और आज भी सेवानिवृत्त जो हो रहे हैं ऐसे शिक्षकों का अभिवादन होने वाला है। तो ये शिक्षक दिवस पर शिक्षक के बारे में ऐसी सोच यूनिवर्सिटी की एक मुद्रा बनाती है। मुझे जब कहा गया कि आपको आना है, और बाद में अजय जी ने ये भी पूछा अजीत जी ने कि किस विषय पर बोलेंगे, तो मुझे याद आ गया अर्लियर आई वो चेयरपर्सन, मैं यहाँ नेशनल काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन भोपाल में चेयरपर्सन रहा। उस समय बहुत विद्याधाम में जाना होता था और शिक्षक शिक्षा शिक्षण पद्धति के बारे में बहुत सारा अध्ययन किया, 14-15 किताब भी लिखी थी। तो तुरंत मैंने सोचा, आजकल भारतीय ज्ञान परंपरा के बारे में बहुत चिंतन होता है, तो इस विषय पर थोड़ा सोचना मैंने शुरू किया था कि शिक्षक का कंसेप्ट, शिक्षक की अवधारणा हमारी भारतीय ज्ञान परंपरा में कहाँ है, क्या है, उसके बारे में थोड़ी बात करनी थी। और राधा कृष्णन जी ने, अरविंद ने, कृष्णामूर्ति ने और हमारे हरि सिंह गौर ने शिक्षा के बारे में जो बात बताई है उसके बारे में थोड़े उनके विचार लेकर आपके सामने मैंने सोचा कि इस विषय पर बात रखूं। तो अध्यापक ये संज्ञा, अध्यापक के नाम नोमेनक्लेचर के बारे में हमें भारत वाले लोगों ने सोचना है तो कैसे प्रारंभ करें। अध्यापक की संज्ञा भारतीय ज्ञान परंपरा में कब से है, कैसे हम कहें कि हमारी प्राचीन परंपरा है, व्हाट्स द एविडेंस वी हैव, क्या है हमारे पास प्रमाण कि शिक्षक की संकल्पना हमारी सबसे प्राचीन है पूरे विश्व में, उसके लिए हमारे पास एविडेंसेस क्या है। तो मैंने सोचना शुरू किया और कई सारे विचारकों ने भी कहा है कि भारतीय ज्ञान परंपरा की बात करने के लिए या तो भारतीय ज्ञान परंपरा के कोई भी घटक की बात करने के लिए पहले हमें हमारी काल गणना के बारे में पता होना चाहिए, हमारी क्रोनोलॉजी ऑफ पीरियड क्या है, काल गणना क्या है। मैं आपको पूछूं कि क्या समय है,
क्या वर्ष है, तो आप कहेंगे ईस्वी सन 224, ऐसा ही कहेंगे। ये तो यीशु का जन्म कब हुआ था तब से प्रारंभ हुई कालगणना है, लेकिन हमारे चित्त में ये कॉलोनियल माइंड में सेट क्या है, 2024। हम 2024 वर्ष पुराने नहीं है, हम तो उससे भी ज़्यादा पुराने हैं। तो हम पूछेंगे कि हमारी कालगणना कहो, तो आप कहेंगे विक्रम संवत 2080। तो क्या हम प्रदुग्भंजन राजा विक्रम के समय से ही हमारी कालगणना शुरू हुई, हम इतने ही प्राचीन हैं, इतने ही पुराने हैं, उससे आगे कोई हमारा नहीं है? फिर भी है, कई सारी कालगणना है, वीर संवत है, महावीर कब जन्म हुए, महावीर की संवत है 2540, बौद्ध की भी संवत है। तो ये विक्रम संवत, बौद्ध संवत, महावीर संवत, ये भारतीय कालगणना अवश्य है, साथ साथ यहाँ हिजरी संवत भी है, पारसी संवत भी है, शक संवत भी है, तो कई सारी कालगणनाएं हमारे सामने है। और इससे हम कह सकते हैं हम इतना प्राचीन है, लेकिन हमारी सबसे बड़ी पुरानी कालगणना है युगाब्द। युगाब्द है वो है 5124। युधिष्ठिर का राज्यारोहण से हमारा प्रारंभ हुआ, तो हम इतने पुराने हैं। तो अध्यापक की संज्ञा की बात करने के लिए युगाब्द में हम जाए, ये ठीक रहेगा क्या? लेकिन हम और ज़्यादा सोचे तो पता लगेगा कि वैदिक काल हमारा सबसे पुराना है, बाद में पौराणिक उपनिषद काल आया, और पुराण काल से ये युधिष्ठिर का राज्यारोहण का युगाब्द का संवत आया। तो हमारी कालगणना क्या है ये हमको पता होना चाहिए। हमारी कालगणना विक्रम संवत अवश्य है, हमारी कालगणना अवश्य महावीर संवत है, कोई बात नहीं, शक संवत भी है, यीशु के संवत को भी हम मानते हैं, हम लिखते हैं। पूरे भारत में नहीं, पूरे विश्व में ये कॉलोनियल माइंडसेट हो गया है, अब डीकॉलोनाइजेशन है, अब डीकॉलोनाइजेशन का यह समय है। लेकिन हम भारतीय ज्ञान परंपरा की बात आई तो सोचने लगे कि हमारे पास हमारी काल गणना है, इस काल गणना को हमने विस्मृत कर दिया है, उसके बारे में कभी सोचा नहीं है, सोचते भी नहीं है, लिखते भी नहीं है, बताते भी नहीं है। हमारे कैलेंडर में आता है, न्यूज़पेपर में आता है, क्या युगाब्द, क्या विक्रम संवत, क्या यीशु, क्या हिजरी, सब आता है, लेकिन हम कभी उसके बारे में सोचते नहीं है। तो वैदिक काल, लोकमान्य तिलक ने तो 6000 साल बताया और वो मान भी लिया सबने, 8000 साल पुराने की बात भी करते हैं, अंग्रेज विद्वानों ने भी मान लिया, लेकिन पूरे विश्व में माना गया है कि 6-7000 से बीच का समय उनका है वैदिक पीरियड। तो वेद काल से ये संस्कृति, ये समाज, ये राष्ट्र पनपता रहा, अपने ज्ञान, अपने संवाद, अपने विमर्श से संवाद करता रहा और ज्ञान का लेन देन चलता रहा। तब से गुरु की परंपरा, अध्यापक की परंपरा, शिक्षक की परंपरा का प्रारंभ हुआ। सबसे प्राचीन कोई विद्या है, सबसे प्राचीन कोई बात है, तो विद्या की, विद्यादान की बात है, विद्या की संवाद की बात है। और वेद काल में तो आपको पता है बड़े बड़े गुरुकुल थे, वो गुरुकुल के आचार्य जो थे वो गरीब नहीं थे, उनके पास 5000-10000 1-1 लाख गौ थी, उनके पास हजारों एकड़ जमीन थी, उनके हजारों 2000 शिष्य थे, उनका बड़ा परिवार था, तो कितनी समृद्ध अध्यापक की एक मुद्रा थी। अध्यापक कोई वंचित नहीं था कभी, ज्ञान समृद्ध ही नहीं, लक्ष्मी समृद्ध ही नहीं, भौतिक समृद्धि से भी वो बिल्कुल इतना आदरणीय था कि राजा भी, राज्य सत्ता भी उनके पास शस्त्र लेकर नहीं जाती थी, अपना वाहन त्याग कर पैदल उनको मिलने जाती थी। और राज्य सत्ता को कुछ भी ज्ञान लेना चाहिए, कुछ भी समझ चाहिए, तो वो शास्त्र,
वेत्ता और शस्त्र वेत्ता गुरु के पास जाते थे। तो पूरी राज्य सत्ता को मार्गदर्शन देने वाला, पूरे समाज को मार्गदर्शन देने वाला, न सिर्फ विद्यार्थियों को, न सिर्फ अपने वहाँ पढ़ते हुए स्टूडेंट्स को, सबके लिए जो उपलब्ध था वो गुरु था। उनके बारे में बहुत सारी बात वेदकालीन संस्कृति में मिलते हैं, और वहाँ पढ़ाई थी वो स्मृति पर आधारित थी। मैं जो पढ़ाता हूँ वो आपको स्मरण में रख लेना है। कितने वेद के सूत्र रुचाए सबको कंठस्थ थी, तो कंठस्थ परंपरा इतनी मजबूत थी, सूत्र कंठस्थ थे, और सूत्र कैसे बोलना, कैसे प्रस्तुत करना, कैसे हावभाव से बोलना, कैसे अंग के हाथ के हलन चलन से बोलना, ये भी सिखाया जाता था। तो हमारी अध्यापक परंपरा सिर्फ पढ़ाना नहीं थी, हाउ टू स्पीक, कैसे बोलना, कहाँ बोलना, क्या बोलना, ये भी सिखाती थी। तो वैदिक काल की परंपरा अध्यापक संज्ञा का एक सबसे बड़ा बड़ा उदाहरण है। अध्यापक मीन्स वेद काल से प्रारंभ शिक्षा परंपरा जो हुई उनका अध्येता। लेकिन बाद में तो पौराणिक काल आया तो नैमिषारण्य था। वेदकालीन में तो बड़े बड़े अरण्य में थे, लेकिन अरण्य में नैमिष कोई जगह निश्चित की जाती थी, और वहाँ न सिर्फ पढ़ाई, चर्चा भी। और चर्चा से उनके पास जो ज्ञान अर्जित किया हुआ है, तो ज्ञानवान होकर फिर भी पढ़ने आते थे। यहाँ पढ़ाई कर ली तो हमारी बात खत्म ना हो गई, दूसरे गुरु के पास जाना, वहाँ पढ़ना, ऐसी परंपरा है। तो अध्यापक के पास आए हुए विद्यार्थी न सिर्फ ज्ञान लेने के लिए आते थे, ज्ञानवान होकर भी और ज्ञान लेने के लिए वहाँ आते थे। तो वेरी हाईली इंटेलेक्चुअल स्टूडेंट दे हैव इन दिस पौराणिक गुरु। और पुराण काल में जो शास्त्र हुआ, वैदिक काल के बाद भारतीय ज्ञान परंपरा में जितना शास्त्र समृद्ध हुआ वो ये पीरियड में है। उसका सबसे बड़ा उदाहरण तो भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है। भरत मुनि का नाट्य शास्त्र, उसमें से फिर अभिनव गुप्त ने, जिसकी सहस्त्राब्दी हमने 2 साल पहले मनाई थी, ये अभिनव गुप्त ने तो नाट्य शास्त्र ग्रंथ में से रस सिद्धांत की मान्यता विश्व को दे दी। और ये नाट्य शास्त्र ग्रंथ कैसे हुआ? गुरु ने अपने विचार रखे, और गुरुओं ने अपने विचार रखे, अध्यापकों ने विचार रखे, विमर्श से बना हुआ ग्रंथ। इसलिए कहते हैं नाट्य शास्त्र भरत मुनि की, भरत मुनि उनके प्रणीत कहा, संहिता कही। तो ज्ञान की परंपरा का प्राचीनतम उदाहरण वैदिक काल है, पौराणिक काल है। बाद में तो आपको पता है मध्यकाल में क्या हुआ, मुगल सल्तनत आई, अंग्रेज शासन आया, और भारत की जो प्राचीन व्यवस्था थी, अध्यापक का जो स्टेटस था, गुरु का जो एक प्रमाण भाव था, वो धीरे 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 बदल गया। धर्मपाल जी ने किताब लिखी है, धर्मपाल जी की किताब है द ब्यूटीफुल ट्री, बहुत कम लोगों, एजुकेशन वाले को तो देखना चाहिए ये धर्मपाल की किताब द ब्यूटीफुल ट्रीज। सभी भारतीय भाषा में उनका ट्रांसलेशन हुआ है। धर्मपाल जी विनोबा के साथ रहते थे, बड़े गांधीयन विचारधारा वाले, उन्होंने ब्यूटीफुल ट्रीज में अंग्रेज द्वारा संरक्षित दस्तावेज के आधार पर भारत में शिक्षा व्यवस्था कैसी थी उनकी बात बताई। अंग्रेज एविडेंसीज, इटले कि इंडिया ऑफिस कलेक्शन में से, ब्रिटेन में से उन्होंने कलेक्ट किया, और मध्यकाल के बाद भी भारत में विद्यादाता की कैसी स्थिति थी, क्या स्थिति थी, कोई अनपढ़ नहीं थे। हमारी जो फॉर्मल, हमारी जो इनफॉर्मल शिक्षा व्यवस्था थी उनके बारे में भी उन्होंने बात बताई है। तो मुझे लगता है कि अध्यापन परंपरा के बारे में एक बहुत बड़ा स्टेटस हमारे सामने है। अध्यापक याने ज्ञानवान, अध्यापक याने शीलवान, चारित्रशील, अध्यापक याने न सिर्फ ज्ञानवान, न सिर्फ चारित्रशील, लेकिन अप्रमाद, प्रमाद नहीं है,
उत्सुक रहते हैं हमेशा वर्गखंड में जाने के लिए ही नहीं, पढ़ाने के लिए ही नहीं, ज्ञान अर्जन करने के लिए भी। तो एक बड़ी परंपरा अध्यापक की, द आइडेंटिटी ऑफ इंडियन एजुकेशन सिस्टम में टीचर की यह है जो कभी प्रमाद नहीं। स्वाध्याय प्रवचनाभ्याम न प्रमदितव्यम, ये सूत्र है, उसमें प्रमाद कभी नहीं करना। ये बात उसमें कहाई है, ये बात कही गई है। तो अध्यापक यानी न सिर्फ ज्ञानवान, न सिर्फ चारित्रशील, न सिर्फ उद्युक्त अप्रमादी, लेकिन अब बात जो आती है वो उनके धर्म की आती है। अध्यापक यानी ये, अध्यापक यानी ये, तो उनको सिर्फ अपना पाठ्यक्रम पढ़ा देना ये अध्यापक है। हम तो ये मानते हैं कि हाँ बस हमारा सिलेबस पढ़ा दिया, बात खत्म हो गई, हमारे विद्यार्थी सब अच्छे गुणांकन ले लिया, बात खत्म हो गई। नहीं, ये अध्यापक की सामान्य व्याख्या है, विश्व में फैली हुई व्याख्या है। आपको पढ़ाना, ठीक से समय से आना, ठीक से समय से विद्यार्थी को अच्छी तरह से पढ़ाना और सब अच्छी तरह से सीखे और अच्छे गुणांकन ले ले, ये विश्व ख्यात मान्यता है, अध्यापक की सामान्यतः मान्यता। और आप हम जानते भी हैं, लेकिन भारतीय मीमांसा में, भारतीय ज्ञान मीमांसा में शिक्षक का धर्म कहा है। आप शिक्षक हो, आपका एक धर्म है, क्या है? विद्यार्थी के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए, यू शुड नो। कैसे पता लगे? आप पढ़ाते हो तो आपको तो सब कंठस्थ है, आपको कहीं पढ़कर नहीं बोलना है, आपको विद्यार्थियों के सामने अपनी आंख मिलाकर बात करनी है। आई कॉन्टेक्ट की वजह से पता लगता है कि कौन ठीक से नहीं बैठा है, कौन ठीक से नहीं सुन रहा है, कौन ठीक नहीं है आज, कौन अलर्ट नहीं लग रहा है, ये आपको पता हो जाना चाहिए। तो सिर्फ क्लासरूम में पढ़ाना नहीं है, सिर्फ ज्ञान आपके पास है वो परोसना नहीं है, सिर्फ वो ठीक से सुने, शिस्तबद्ध से बैठे, ये देखना नहीं है। आपको ये देखना है कि कौन आज ठीक नहीं लग रहा है, कौन उदास है, कौन जरा डिस्टर्ब माइंड वाला कौन है, ये पता लग जाता है यदि आप क्लासरूम में अपनी आँख घुमाते घुमाते बोलते बोलते पढ़ाओ तो पता लगता है। और बाद में उनको बुलाना नहीं है, उनके पास जाना ये नहीं है, आपको कहीं मिल जाए उनके कंधे पर हाथ रखकर पूछना है कि आज क्यों उद्विग्न हो आप, तो विद्यार्थी बताएगा ये है ये है। विद्यार्थी को समझने वाला, विद्यार्थी के बारे में सोचने वाला अध्यापक अपना धर्म बजा रहा है। और ऐसे संवेदनशील अध्यापक के पास दीक्षित हुए विद्यार्थी कभी ऐसे एक अध्यापक को भूलते नहीं हैं। क्यों नहीं भूलते हैं? कि उन्होंने सिर्फ सिखाया नहीं है, उन्होंने सिर्फ पढ़ाया नहीं है, उन्होंने सिर्फ मूल्यांकन करके अच्छे गुणांकन दिया ये नहीं है, उन्होंने मेरे बारे में सोचा भी है और मेरी कुछ गलतियां थी, मेरा कुछ भी मेरा समस्यामूलक घटना थी, उनकी समाधान भी किया है। ऐसे अध्यापक के विद्यार्थी कभी सुसाइड नहीं करते, ऐसे अध्यापक के विद्यार्थी कभी नकारात्मक नहीं हो जाते। तो पॉजिटिव बनाने के लिए, उनको समाज के साथ जोड़ने के लिए अध्यापक का धर्म, ये बहुत बड़ी बात है। आप पर बहुत जिम्मेदारी है बड़ी, आपने पढ़ाई कर ली, आप पसंद हो गए, आप शिक्षक हो गए, ये पूरा नहीं होता है। आपको शिक्षा का कार्य मिला, अच्छी बात है, लेकिन आपका धर्म बजाए बिना शिक्षा देना, ये शिक्षक का पूर्ण व्यक्तित्व नहीं है। शिक्षक का पूर्ण व्यक्तित्व संवेदनशीलता के साथ विद्यार्थी को समझना, देखना, ये कहा है। तीन बात कही है अरविंद ने, तो देखंदा, निरखंदा, परखंदा, ये तीन बात बताई, निरीक्षण करना, देखना, निरीक्षण करना, फिर परखना भी। मिसगाइड मत होना, गैर समझ भी उनके बारे में मत करना, सीधा है, पूछना ये भी नहीं, पूछताछ भी नहीं करना। और ऑयल में जब स्थापना की अरविंद ने, तब उन्होंने ये व्याख्यान में कहा
कि साधक को सिर्फ देखना नहीं है, साधक का निरीक्षण करना है, उनको परखना भी है और बाद में अपना निर्णय करना है। ये साधना भारतीय शिक्षक के बारे में कही गई है। भारतीय शिक्षक की यह डिमांड है। विश्व में कोई ऐसा राष्ट्र नहीं है जहां भारतीय मूल के कोई अध्यापक ना हो, और भारतीय मूल के अध्यापक कभी विश्व में गुनाहित नहीं लगे हैं, कभी उनके बारे में कोई शिकायत नहीं की है। दंडित न होने वाले विश्व में कोई शिक्षक है तो भारत के शिक्षक हैं, क्योंकि उनकी नस में उनकी चित्ती उनका चित्त संवेदना से भरा हुआ है। ये संवेदनशील अध्यापक की वजह से उनका एक बहुत बड़ा प्रभाव उनका रहता है। ये बात अध्यापक के धर्म में आती है, लेकिन उनके साथ दूसरी भी एक बात जुड़ी हुई है। संवेदनशीलता के साथ साथ दूसरी भी बात जुड़ी हुई है कि वो अपार ज्ञानवान, अपार ज्ञानशील होने चाहिए। सिर्फ अपने विषय का नहीं, सांप्रत परिस्थिति का, अन्य विषय का भी ज्ञान उनके पास होना चाहिए। तो अपना विषय पढ़ाना, अपना सिलेबस पूरा करना, अपना तास पूरा कर लेना, ये नहीं है। उनके पास अपार ज्ञान राशि होनी चाहिए। उनको सिर्फ अपना पाठ्य पुस्तक पढ़ना, ये नहीं है। पाठ्य पुस्तक से रिलेटेड रेफरेंस सामग्री पढ़ना, ये नहीं है। लेकिन आजकल तो इतना मिनिमाइज सब हो गया है, ऑप्शनल बहुत हो गए हैं। मैं एक मित्र के पास गया था बैठने के लिए शाम को, तो बेटा आया ट्यूशन में से या कहीं से, तो अपना दफ्तर रखा बैठा, तो मैंने सोचा उनसे ज़रा बात करूं, इतना अच्छा आतिथ्य हुआ यहाँ तो बेटे के साथ ज़रा डायलॉग करूं। तो मैंने उनको पूछा, किस कक्षा में पढ़ रहे हो बेटा? तो कहा सातवीं। बाप रे, मैंने कहा ऐसा इगोइस्टिक टोन से उन्होंने जवाब दिया, सातवीं। मैंने अच्छा अच्छा बहुत अच्छा, क्या आपका रैंक है? ए प्लस प्लस। वाह, और कमेंट से बोलने लगा। मैंने कहा ये बच्चा कमंडी है, इगोइस्टिक है, अच्छा है, उनको पालित करना चाहिए, उनको नकारात्मक ढंग से नहीं देखना चाहिए। मैंने पूछा उनको कुछ ऐसा, सोचा कि पूछूं कि उनका जवाब वो सही दे तो उनको मैं पीठ थपथपाऊं। तो मैंने पूछा तो ए प्लस प्लस है तो आपको कुछ क्वेश्चन करूं मैं? यस, आस्क मी। मैं तो इन विच सब्जेक्ट? एनीवन। ओके, तो फिर मैंने कहा किताब दे दो। तो दफ्तर खोला और पहली जो किताब थी वो मुझे उन्होंने दे दी, कोई सिलेक्टिव ने दिया। तो मैंने देखा तो वो तो लैंग्वेज की किताब थी, और उसमें पहला दूसरा तीसरा बाद में आठवां पाठ गांधी जी का था। तो मैंने सोचा गांधी जी के बारे में उनको पूछूं, होता ही होगा पता, और बता देंगे, और मैं उनको कुछ इनाम दूंगा, कुछ ट्रॉफी दूंगा, थपथपाऊंगा। तो मैंने पूछा आई वुड लाइक टू आस्क यू अबाउट गांधी जी, से सम सेंटेंस। ओह, इट्स ए लेसन नंबर 8 एंड फ्रॉम 5 to 10 इज ऑप्शनल लेसन, आई डोंट नो अबाउट दिस लेसन सर। ये प्रश्न है, गांधी जी भी उनके लिए ऑप्शन है और मैं नहीं जानता हूँ, आपको मुझे उनसे में से नहीं पूछना है। 1 to 5 एंड 11 to 20 में से पूछो, ये बात है। तो जो ऑप्शनल माइंड वाले हैं, ऑप्शनल टीचर है, ऐसे समय ये भारतीय ज्ञान परंपरा आधारित शिक्षक की एक मुद्रा अपार ज्ञान मान, उनके सभी के बारे में उनको पता है। ऐसा नहीं है, अब तो इतना स्पेशलाइजेशन हो गया है। मैंने एक दो प्रोफेसर को मिला तो पूछा भी कि आपका स्पेशलाइजेशन क्या है, तो कहते ये है ये है, तो उसके बारे में बात करते हैं। लेकिन भारतीय ज्ञान परंपरा में क्यों, ये बात बताइए, व्हाई यू शुड नो द नॉलेज ऑफ
वर्ल्ड, नॉलेज ऑफ ब्रह्मांड, ब्रह्मांड कहा है, क्योंकि इसलिए कि कभी भी आपके पास समय हो तब आपके ज्ञान उनको बांट सको। आज तो हम कहें कि आपको प्रॉक्सी के लिए जाना है, एक्स्ट्रा लेक्चर्स लेना है, तो मना कर देते हैं कि नहीं सर मेरा आज ज़्यादा हो गया है। खुश होना चाहिए, हाँ मैं जाऊँगा और आज बात करूँगा। और विद्यार्थी को ये अच्छा लगता है, टेक्स्ट बुक के बारे में आप उनको बताओ अच्छा लगता है, लेकिन जब आप कोई अलग अन्य ज्ञान शाखा की बात बताओगे तो बहुत प्रसन्न हो जाएंगे। कोई कथा बताएंगे, कथा सरिसागर की, पंत तंत्र की, कुछ भी। लेकिन ये आजकल हो गया है, तो अध्यापक का धर्म एक बहुत बड़ी बात है। और साथ ही मैंने कहा है अध्यापक का कर्म क्या है, तो कर्म तो मैंने आपको बोल दिया कि ये उनकी आइडेंटिटी है, द आइडेंटिटी ऑफ इंडियन टीचर ये है, शीलवान, चारित्रवान, ज्ञानवान नहीं, उनका कर्म है। उनका कर्म अपने विद्यार्थी को सही दिशा में ले जाना। कैसे ले जाना? आप तो पढ़ाते हो, आपका विद्यार्थी है, आपके पास पढ़ा है, तो उनको कोई एक शेप मिलना चाहिए, तो आपका कर्म आपने पूरा किया है लगेगा। अध्यापक का कर्म सही दिशा में, सही मायने में, सही विचारधारा में वो चले, कहीं गलत जगह न मुड़ जाए, ये देखना है। उसका मतलब ये नहीं है कि उनका मोबाइल चेक करना, ये नहीं है उसका मतलब। आप ऐसे उनको पढ़ाओ, आप उनके साथ ऐसी बात करो कि वो ये भारत राष्ट्र का नागरिक बनने वाला है। उनका घड़तर ऐसे करो, उनके लिए क्या श्रेयस्कर है, क्या प्रेयस्कर है, ये जानना चाहिए और उनको बताना चाहिए। उनको पता नहीं होता है, इसलिए तो वो इस रास्ते पर चले जाते हैं। मैंने शिक्षा विभाग में उस समय नया नया शुरू हुए थे सब, चाइनीज़, इटालियन पिज्ज़ा, सब आज से 15-20 साल पहले नया शुरू हुई थी अभी भारत में। तो पूछा टीचर्स ने एक अपने स्टूडेंट्स को कि आप अभारतीय खाद्य सामग्री कब कब खाते हो? तो पहले तो स्टूडेंट ने उनको पूछा कि अभारतीय सामग्री यानी क्या, व्हाट इज अन इंडियननेस खाद्य सामग्री यानी क्या, कि मैं नॉनवेज खाता हूं तो ये अन इंडियन है, कि नहीं ऐसा नहीं कह रहा हूं, अभारतीय सामग्री मींस भारत में लाई गई, इटालियन पिज्जा, अमेरिकन टाकूज, बहुत चाइनीज फ्राइड, ये सब बोल सकता हूँ, लेकिन ये क्यों हमारे छोटे बच्चे के लिए ये क्यों नुकसान करता है, हमारे लिए भी। आज सिलिकॉन वैली में 15-15 घंटे हमारे युवान काम करते हैं कर्मठ, उनकी कोई तकलीफ नहीं है, गड़बड़ी नहीं है, लेकिन ये अभारतीय खाद्य सामग्री से उनका पेट, उनकी सेहत धीरे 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 खराब हो जाती है। जब यंगस्टर हो जाए और काम करने के लिए बैठे तब ये उनको पीड़ादायक होती है, उनके लिए आपत्तिजनक होती है, उनको कौन समझाएगा? माँ बाप तो उनको खिलाते हैं, लेकिन बच्चे ने सुना कि अभारतीय सामग्री हमको नहीं खानी चाहिए, कभी कभी टेस्ट के लिए खाए ठीक है। तो ये स्टूडेंट्स घर पे कहा कि आज तेरा जन्मदिन है तो चल मैं आज चाइनीज रेस्टोरेंट में, मैक्सिकन रेस्टोरेंट में आपको ले जाऊँ। तो फिर बच्चे ने कहा नहीं, मुझे मैक्सिकन रेस्टोरेंट में जन्मदिन मनाना नहीं है, मुझे भारतीय खाद्य सामग्री खाकर जन्मदिन मनाना है। यदि आप लड्डू बनाओ, यदि कुछ हलवा बनाओ, तो उनकी दादी माँ माँ सब प्रसन्न हो गए, सब ने सराहा और कहा कि आपने क्यों ऐसा कहा? मेरे गुरुजी ने कहा था कि भारतीय खाद्य सामग्री खाना चाहिए, अभारतीय खाद्य सामग्री। ये एक छोटी सी बात है शिक्षक की बताई हुई, लेकिन समाज प्रबोधन हो गया उससे, समाज को आपने प्रबोधित कर दिया और ये प्रसन्न हो गए। दूसरे दिन विद्यालय में आए, आपके शिक्षक को सम्मानित करना है, क्यों? क्योंकि उन्होंने हमारे बेटे को सही दिशा पर चलाया। ये कर्म है आपका,
सिर्फ क्लासरूम में समय पर जाना, यूनिवर्सिटी में समय पर आना, नैतिकता से अपना विषय पढ़ाना, सिर्फ ये नहीं, इससे आगे भी है, उनका नैतिक विकास बढ़े, मॉरल स्टेटस, सर्वांगीण विकास की बात भारतीय परंपरा में कही है, विद्यार्थी का सर्वांगीण विकास ऐसे कर्मठ ऐसे शिक्षक से होती है। उसके बारे में भी बहुत सारे दृष्टांत देकर मैं अपनी बात करने वाला था, लेकिन अंत में एक और भी विषय है, मर्म। धर्म तो सही बात है, मैंने आपको बता दिया, ये अध्यापक का धर्म है, ये अध्यापक का कर्म है, ये अध्यापक की पहचान है, तीन बात हमने समझी, लेकिन ये चौथी बात बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, मर्म क्या है। ये मर्म जानना ये बड़ी बात है। आप यहाँ आए हो, उनका मर्म ये नहीं कि आपके टीचर को अच्छा लगे, आपके कुलपति को अच्छा लगे कि ये सब सारे विद्यार्थी आए, अध्यापक आए बैठे, ये नहीं, दिखावा नहीं है। मर्म का मतलब उनका हार्द क्या है। तो आप टीचर हो तो शिक्षक का हार्द क्या है, आप समझते हो शिक्षक का मतलब, आप समझते हो विषय का मतलब, यही नहीं, सिर्फ उनको समझ में आ जाए, उनको पता लगे कि मुझे क्या करना है। आप कहाँ बढ़ा रहे हो, भारत में कहाँ बढ़ा रहे हो, अपने देश में, अपने देश के संतानों को, जिस पर भविष्य निर्भर है। तो विद्यार्थी का विकास, विद्यार्थी का घड़तर भारतीयता से सराबोर कैसे हो, शिक्षक का मतलब क्या है, उनको पदवी देना है, डिग्री मिल जाए, नौकरी मिल जाए, नहीं, ये भारतीय बने, भारतीयता से सराबोर इस देश के लिए। आरुणि का उदाहरण है हमारे पास, वैदिक परंपरा में उपनिषद काल में विद्यार्थी था, गुरुकुल में पढ़ता था, उनको कहा गया कि आपको ये गुरुकुल में जाकर यह समाचार देना है, निकला, निकलते निकलते वो पहुंचे तो बीच में नदी आती थी, उनका बंध आता था डैम जैसा, वहां से दरार थी और पानी आ रहा था। तो आरुणि ने सोचा कि मैं वहाँ खड़ा रह जाऊँ, वरना ये दरार बड़ी हो जाएगी और पूरा आश्रम उसमें चला जाएगा। तो वहाँ अपना हाथ रखकर खड़ा रहा, दरार और चौड़ी हुई तो अपना कंधा रख दिया, दरार और चौड़ी हुई तो अपना पूरा शरीर रख दिया, सुबह तक आया नहीं। गुरुजी सुबह में जाके देखा कि प्रार्थना में आरुणि नहीं दिखाई दे रहा है, खोदने निकले तो ये तालाब की पाल पर अपने विद्यार्थी को खड़ा हुआ देखा, कहा, कह रहे क्या हुआ, वो तो बिल्कुल बेभान तो नहीं था, जीवित था, लेकिन ठंडी से, ठंड से दबरा रहा था, ध्रुजारी हो रही थी। पूछा कि गुरुजी मैं जा रहा था, मैं आपसे क्षमा प्रार्थना करता हूँ कि आपका कार्य समय से पूरा नहीं कर पाया, क्योंकि यहाँ दरार हो गई थी, तो मैंने सोचा कि ये और चौड़ी हो जाएगी तो पानी गिरेगा और पूरा आश्रम उसमें डूब जाएगा, तो मैं यहाँ खड़ा रह गया, हाथ रखा, फिर कंधा रखा, फिर पूरा शरीर रखा है, अब बारिश खत्म हो गई है, शायद ये ठीक हो जाएगा। ये विद्यार्थी का कर्तव्य है। उन्होंने इनफॉर्मली कहा होगा, आपने, शिक्षक ने सिर्फ इनफॉर्मली कहा कि गौ ग्रास, गाय को कुछ खिलाना है, कुत्ते को कुछ खिलाना है, पशु प्राणी पंखी को कुछ खिलाना है, और विद्यार्थी घर जाकर भोजन के लिए बैठते और माँ को कहते हैं कि माँ पहले मैं गाय को जरा भोजन खिला दूँ, मुझे नहीं, बाद में दे देंगे, मैया कहती है, और सब झूठा फिर गाय को देते हैं। ये देखा बेटे ने, और बेटे ने कहा अपने स्कूल में कि मैंने कहा मेरी माता जी को कि गौ ग्रास देना है, कुत्ते को कुछ देना है तो रोटी लाओ, तो माता जी ने ना कहा, बाद में दे देंगे, फिर हमारे सब झूठे बचे थे, ये रोटी वगैरह कुत्ते को गाय को दे दी थी, ऐसा हुआ, खाने से पहले मैंने दान नहीं किया है लेकिन दिया हुआ है, तो पता लगा।
ये ठीक है बेटा, आप अपनी माँ से चर्चा करना। ये प्राणी प्रेम, पशु प्रेम भारतीय संस्कृति का आधार है, मनुष्य प्रेम। एक विद्यार्थी परीक्षा खंड में देरी से आया, उनको पूछा कि सर ने, उनको ऐसा नहीं कहा कि निकल जाओ आप लेट आए हो, कि गुरुजी मैं आ रहा था लेकिन रास्ते में एक बूढ़ी महिला थी, उनको रास्ता पार कराना था, फिर उनको छोड़कर मैं आया तो देरी हो गई। ये नैतिक शिक्षा में वो पास हुआ है। उनको शायद गुणांकन कम मिलेंगे ही क्योंकि देरी से आया है, लेकिन नैतिक शिक्षा में, प्रत्यक्ष प्रमाण में उन्होंने दी हुई शिक्षा का पालन किया है। तो आज संवेदनहीन समाज हो गया है, आज मनुष्य मनुष्य के बीच इतनी दबराहट हो गई है। ऐसे ये दिनों में ये मानव प्रेम, ये पशु प्रेम, ये भारतीयता का मूल लक्ष्य, ये हम विश्व बंधुत्व की भावना रखने वाले, हमारे आपस में लोग के साथ हम कैसा व्यवहार रखते हैं, ये विद्यार्थी को सिखाना है। शिक्षा का मर्म, विद्यार्थी ऐसा संवेदनशील बने कि वो भारत की पहचान बने, पता लग जाए कि ये भारतीय नागरिक है। विदेश में पता लग जाता है कि ये भारतीय है, न सिर्फ अपने आकार से, न सिर्फ ब्राउन स्किन से, लेकिन अपने व्यवहार से, अपने वाणी से उनका परिचय मिल जाता है। तो शिक्षक का धर्म, शिक्षक की मुद्रा, शिक्षक का कर्म और शिक्षक का मर्म, ये बहुत बड़ी बात है। आपको जो कार्य मिला है, शिक्षक की जयंती मनाई जाती है राधा कृष्ण के नगम, क्यों? क्योंकि भारत की पहचान शिक्षक है, भारत की पहचान शिक्षा है, और भारत की शिक्षा परंपरा इतनी प्राचीन है। तो हमारी अध्यापन परंपरा कितनी प्राचीन, हमारी अध्यापन परंपरा कितनी समृद्ध, कितनी रिचनेस वाली, और हमारी परंपरा कितनी सर्वदेशीय, सर्वकालीन, एकांगी नहीं है, हम सर्वांगीण हैं। हम सिर्फ शिक्षा का अर्थ सिर्फ विद्याधाम नहीं मानते हैं, क्लासरूम नहीं मानते हैं, क्लासरूम के बाहर भी वो कैसे भारत का प्रतिनिधि बने, भारतीयता की पहचान बने, ऐसे शिक्षक शिक्षार्थी को तैयार करते हैं। तो आपकी बहुत गणना की जाती है, आपका बहुमान किया जाता है, गुरु देवो भव कहा जाता है, मातृ देवो भव का, देव के तुल्य कोई है विश्व में तो ये शिक्षक है और माता है, पिता का नहीं है, मातृ देवो भव। कहते हैं हम पितृ देवो भव, लेकिन उनको संवेदनशीलता से सिखाने वाली, गढ़ने वाली कोई है तो माता ही होती है। तो माता की तरह वात्सल्य भाव से, माता की तरह उत्कृष्ट भविष्य की सोच से विद्यार्थी का जो घड़तर करता है वो शिक्षक है। ऐसे शिक्षक के बारे में, ऐसी शिक्षा प्रणाली के बारे में आज इस अवसर पर आपके सामने मुझे दी गई समय सीमा में बात रखने का अवसर मिला, ये भी बहुत सद्भाग्य की बात है। आपके साथ आना हुआ, आपके साथ अध्यापक की मुद्रा, अध्यापक की आइडेंटिटी, उनका धर्म, उनका कर्म और उनका मर्म क्या है, उनके बारे में थोड़ी बातें कहने का अवसर मिला, इसकी प्रसन्नता के साथ मेरे विचार को विराम देता हूँ। नमस्कार। धन्यवाद सर, आपके इस भावपूर्ण और भाव विभोर कर देने वाले उद्बोधन के लिए करते हैं, और हम आपको इस बात का आश्वासन देते हैं कि आपने आज अपने उद्बोधन से जो मार्ग प्रशस्त किया है, हम सभी उस पर चलने का पूरा प्रयास करेंगे और हमारी कर्म भूमि, हमारी गौर भूमि को और गौरवान्वित करने की कोशिश करते रहेंगे। साथियों, अब हम इस कार्यक्रम के एक बहुत ही मनोविभोर और भाव से पूर्ण चरण में पहुंच गए हैं, जहां समय है हमारी संस्था के
उन मजबूत दरख्तों को सम्मान देने का, उनके प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करने का जिनकी मौजूदगी में यहाँ न जाने कितने ही पौधे रूपी विद्यार्थियों ने मजबूत जड़ें पाई, न सिर्फ विद्यार्थी कितने ही नए शिक्षकों ने अपने जीवन में किस तरह से आगे बढ़ना है, कैसे प्रशस्ति की दिशा में प्रयास करने हैं और कैसे शिक्षा देनी है ये भी सीखा। तो मैं हमारे साथी डॉक्टर रशनीश अग्रहरि जी से निवेदन करूंगी कि वो हमारे सेवानिवृत्त शिक्षकों के मान में जो एक हमने छोटा सा सम्मान पत्र तैयार किया है उसका वाचन करें। सर प्लीज। धन्यवाद महोदया। अब मैं आपके समक्ष मान पत्र का वाचन कर रहा हूँ। यह मान पत्र जुलाई 2023 से जून 2024 के मध्य विश्वविद्यालय की सेवा से निवृत्त सम्माननीय आचार्य वृंदों को सादर समर्पित है। सम्माननीय महोदय, आजीवन शैक्षणिक समुत्थान और शोध के क्षेत्र में नौन्मेषी ज्ञान का अनवरत सृजन करते हुए आपने भारतीय ज्ञान परंपरा को एक ज्ञानव्रति के रूप में समृद्ध किया है। आपकी इस सत्यान्वेषी ज्ञान साधना से विश्वविद्यालय के मान सम्मान में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है। एतदर्थ शिक्षक पर्व के शुभ अवसर पर डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर आपको सम्मानित करते हुए गर्व का अनुभव करता है। सम्माननीय प्रोफेसर गिरीश मोहन दुबे सर, सम्माननीय डॉक्टर ललित मोहन सर, ललित कला एवं प्रदर्शनकारी विभाग, साथियों तालियों की गर्जना रुकनी नहीं चाहिए क्योंकि ये वो नाम है जिन्होंने इस मंच से हमें कई कई बार प्रभावित किया है। आइए सर प्लीज। सर हमारा आग्रह है कि आप हमसे दो शब्द कहें। ललित मोहन सर हमारा आग्रह है कि आप हमसे दो शब्द कहें। सर प्लीज। चार भी कह सकते हैं। गौर साहब को परम स्मरण करते हुए हमारे चांसलर सर, उनकी विद्वता हम लोग पहले से जानते हैं और आज एक प्रेरक प्रसंग उनसे सुनने मिला। कुलगुरु नीलिमा गुप्ता जी, इनका स्नेह आशीर्वाद उनके कार्यकाल से हमें अब तक मिल रहा है। यहाँ बहुत से साथी शिक्षक हैं, शोध छात्र हैं, छात्र हैं, कर्मचारी हैं और मुझे आज भी नहीं लग रहा, मुझे 38 साल यहाँ हुए हैं और मैं युवा आया था, युवा ही जाऊँगा क्योंकि आज भी मेरे मन में ये है कि मैं छात्रों के लिए क्या दे सकता हूँ। यही भाव पहले दिन था, यही भाव आज के दिन है। जब रिटायर्ड होने लगी तो कुलपति मैडम से एक दिन मैं मिलने गया तो मैंने कहा रिटायरमेंट के बाद भी यदि कोई चाहेगा कि बात करनी है तो पेड़ के नीचे बैठ के भी हम चर्चा करना चाहेंगे, कोई गिला शिकवा नहीं है। तो उन्होंने कहा ये विश्वविद्यालय आपका है क्योंकि
ज्ञानार्जन सर ने अभी बताया कि हम छात्रों से सीखते हैं। वाकई हर बैच में कोई ना कोई छात्र ऐसा आता है जो सातवीं और ए डबल प्लस कह के चला जाता है, तो उनसे भी हमें सीखने मिलता है। और छात्र जीवन में हमें जो हमारे गुरुजनों ने एक मंत्र दिया था उसका मुझे बहुत लाभ मिला। अभी मेरे साथ संजय जी मेरे मोहल्ले के हैं, मेरा मोहल्ला थोड़ा बिगड़ा हुआ है तो वहाँ से हम लोग निकलते हैं, लेकिन हमारी ट्रेनिंग अच्छी हुई, गुरु अच्छे मिले, कान पकड़ने वाले, मुर्गा बनाने वाले, बेंच पे खड़े होने वाले, डंडों से मारने वाले, शायद उसी की बदौलत हम यहाँ तक पहुँच पाए हैं। और वो मंत्र था विद्या ददाति विनयम, विनय ददाति पात्रताम, पात्रत्वाद धनम आपनोति, धना धर्मम ततः सुखम। आज सबसे बड़ी जो कमजोरी मुझे लगती है वो है विनम्रता, दृढ़ता और अनुशासन की। ये तीन चीज़ें जो छात्र जीवन में उतार ले उसे कुछ भी बनने से कोई नहीं रोक सकता। बहुत धन्यवाद, बहुत आभार, आपका बहुत प्यार, बहुत इतने उसके लिए मैं कृतज्ञ हूँ। इस विश्वविद्यालय का, यहाँ के शिक्षकों का, यहाँ के सम्मानी कर्मचारियों का, छात्रों का और अप्रत्यक्ष रूप से बहुत से लोग जुड़े हैं, उन सबका नमस्कार। थैंक यू सर। आपकी बातों से मुझे लॉर्ड अल्फ्रेड टेनिसन की एक पोएम है यूलिसिस, उसकी कुछ लाइंस याद आ गई। ग्लीम्स दैट अनट्रैवल्ड वर्ल्ड हुज मार्जिन्स फेड, ग्लीम्स दैट अनट्रैवल्ड वर्ल्ड हुज मार्जिन्स फेड, ओल्ड एज हैथ येट इट्स ऑनर एंड इट्स टॉयल, डेथ क्लोजेस ऑल। थैंक यू सर। अब मैं बड़े प्रेम और आदर से हमारे अगले प्राध्यापक प्रोफेसर संजय कुमार जैन सर को आमंत्रित करना चाहूँगी। उनके मार्गदर्शन में हमने अभी अभी नैक में बहुत सारा काम किया और बहुत कुछ सीखा। सर, आपका स्वागत और बहुत धन्यवाद। आइए, मैं माननीय कुलपति महोदया और हमारे गेस्ट से जानी सर से निवेदन करूँगी कि उन्हें शॉल, श्रीफल और स्मृति चिन्ह से सम्मानित करें। तालियों के गड़गड़ाहट से सर का स्वागत करें। सर, हमारा आग्रह है कि आप हमसे दो और जैसे मैम ने कहा चार शब्द जो भी चाहे प्लीज कहें। थैंक यू। परमादरणीय मंच, हमारे आज के मुख्य अतिथि, इस विश्वविद्यालय के पूर्व चांसलर जानी जी, हमारी कुलगुरु आदरणीय नीलिमा जी, डोफा प्रोफेसर अजीत जायसवाल और हमारे समकक्ष शिक्षक, हमारे साथी और इस विश्वविद्यालय के विद्यार्थी, आज मेरे को अब लग रहा है कि मैं रिटायर बाकी में हो गया हूँ। ये सम्मान जो आपने हमें दिया, ये ऐसा लगता है कि घर में घर के आदमी को एक सम्मान दे रहे हैं। हम तो सम्मान हर दिन हर क्लास में हमने अपने विद्यार्थियों से पाया है।
आज हमारा जो नाम है वो हमारे विद्यार्थियों के कारण है, हमारे गुरु के कारण है। हमें जो गुरु मिले उस कारण से मैं अपने विद्यार्थियों को अच्छी शिक्षा दे पाया, और उनने जाके जो काम सोसाइटी के लिए किया उससे हमारा नाम हुआ। तो हम सर्वप्रथम अपने विद्यार्थियों को धन्यवाद देना चाहता हूँ, और ये सम्मान हमारे लिए नहीं है, ये सम्मान हमारे विद्यार्थियों के लिए है। बहुत सारी चीज़ें हमने अपने सेवानिवृत्ति के टाइम में कही थी, और आज शिक्षक दिवस पे एक पुनः एक शिक्षक को फिर से जगा दिया आपने, आपने हमें वो दिन याद दिला दिए कि अभी अभी समय पूरा नहीं हुआ है, आपको अभी और काम करना है। और आपको मैं सही बताऊं कि मैंने हमारे कुलगुरु प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता जी से भी बोला था कि मैं रिटायरमेंट के टाइम कि मैं जब भी मैं रिटायर नहीं हो रहा हूँ, ये तो एक सिंपल एक फंक्शन है, मैं डेली आऊँगा और मैं आ रहा हूँ, डेली मैं आता हूँ डिपार्टमेंट में। मैंने हमारे हेड ऑफ़ दी डिपार्टमेंट से बोल रखा है कि मेरा नाम टाइम टेबल से अलग मत करो, मेरा टाइम टेबल जैसा था वैसे ही रहना चाहिए, और क्योंकि मेरे विद्यार्थी से दूर रहना मतलब बड़ा मुश्किल लग रहा था मेरे को, रिटायरमेंट के टाइम पे बड़ा मुश्किल लग रहा था कि कैसे रहेंगे। फिर हमने डिस्कस किया तो नहीं कि आपको डेली आना है, हमारी जगह बैठने की वही है, हमारा काम कर्तव्य स्तर भी वही है, और हमारे विद्यार्थी भी वही हैं, हम विद्यार्थियों से इंटरेक्ट करते हैं, और डेली जो भी क्लासेस हैं वो अभी भी लेते हैं। तो आपने जो सम्मान दिया हमें, मगर आज मेरे को ज़रूर लगने लगा कि नहीं ये सम्मान आपने दिया तो ऐसा लगता है कि ये हमारा विश्वविद्यालय में आज आखिरी दिन है, ऐसा मेरे को फील होता है, है ना। मैं इस सम्मान के लिए वाकई में नहीं, घर के आदमी को क्या सम्मान देना, फिर भी आपने हमें सम्मान दिया, हम सम्मानित हुए, उसके लिए मैं विश्वविद्यालय और विश्वविद्यालय के प्रशासन को धन्यवाद देता हूँ। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, ये कतई आपका इस विश्वविद्यालय में आखिरी दिन नहीं है, ये सिर्फ हमारा आपके प्रति प्रेम और आपके त्याग समर्पण के प्रति आभार है। आपकी बात को सुनकर मुझे रॉबर्ट फ्रॉस्ट की लाइन्स याद आ गईं, कहते हैं कि नेहरू जी के तकिए के नीचे हमेशा ही उनकी ये कविता और इसकी लाइन्स रहती थी। लाइन्स आर, वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप, वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप, बट आई हैव प्रॉमिसेस टू कीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप। सो योर जर्नी इज लाइक यू नो स्टिल कंटिन्यूइंग, इट्स स्टिल ऑन। हरिवंश राय बच्चन जी ने इस कविता का बहुत खूबसूरत ट्रांसलेशन किया है, इन्हीं लाइनों को मैं चाहती हूँ, इन्हीं पंक्तियों को आप हरिवंश राय बच्चन जी के मुँह से भी सुने। गहन सघन मनमोहक वंतरु मुझको आज बुलाते हैं, गहन सघन मनमोहक वंतर मुझको आज बुलाते हैं, काल किए जो वादे मैंने उनकी याद दिलाते हैं। अभी कहाँ आराम बदा यह मूक निमंत्रण छपना है, अरे अभी तो मिलो मुझको चलना है। इसी कड़ी में हमारे प्रेम हर्ष और आभार को ज्ञापित करने के लिए अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगी प्रोफेसर H.H. आदिल सर को, जो कि अप्लाइड जूलॉजी डिपार्टमेंट से हैं। सर प्लीज़ कम ऑन द स्टेज। मैं हमारी आदरणीय वाइस चांसलर महोदया से और जानी सर से निवेदन करूँगी कि वो इनका शॉल श्रीफल पुष्पगुच्छ और स्मृति चिन्ह से स्वागत अभिनंदन करें।
अब मैं निवेदन करूंगी आदिल सर से कि सर प्लीज़ हमसे दो शब्द कहें, और निश्चित ही ये आखिरी शब्द नहीं है जो आप हमसे कह रहे हैं। सर प्लीज़। सो चीफ गेस्ट ऑफ दिस फंक्शन प्रोफेसर बलवंत राय जानी साहब, ऑनरेबल वाइस चांसलर ऑफ दिस यूनिवर्सिटी प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता, मैडम एंड माय एस्टीम्ड कोलीग्स ऑफ द फैकल्टीज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी, रिसर्च स्कॉलर्स, स्टूडेंट्स, टुडे आई एम स्टैंडिंग to tribute, my tribute to the teachers who have taught me in the primary school. Because of them, I have been achieved to this level. So, I do not have much words, but I am always thankful to this university, this my alma mater, where I have learned many things, not only in the field of geology but in other field also, because it is a university. University means where you learn the universe knowledge. So I think I stand one of the unique feature when I was during my working period, that I am the only man in this university who was a director of physical education for 9 years, apart from the first director A.G. Singh Saab. So I have achieved this, so I don't have any much words, but I have learned many things from the students and my esteemed colleague who has taught me in this particular university. And this university stands, as far as the geology is concerned, worldwide. I was traveling to Australia when I was working with the Tatas. I went to the Hutchinson Quarry, that is named after the botanist, the Hutchinson, and I went to meet their personals. So they called me, and we had a tea session after the work, because I went for some work with the Tatas and I had to purchase some magnesite from there. So they asked me, "You are from India?" I mean, "Yes, definitely from India." "And you are from the Tata company." So they asked me, "Where you have taken your education?" And I said, "I have taken my education. There is a university called Sagar University. At that time, it was known as the Sagar University." So he told me, "You are from the Sagar University, where Professor West must have taught you." I mean, "Yes, sir. Yes, I have taught. He has taught me, because he was a geologist." So this. That day I felt proud that I went to such a university where the people in the Australia is knowing Professor West. So he was a doyen of this particular subject. And finally, I will also say one more thing. When I joined the Tata Steel in year 1987, after finishing my PhD work, because I worked for the Tata Steel for about 10 years. And in the beginning, they used to have one officer dialogue, and they introduced, when somebody joined their company, they introduced their officers to the officers of the other. They have meeting with, like, the official meeting, officer dialogue. They used to call it officer dialogue. So when I went and I stand up, and for such and such fellow has joined the as a geologist in this company. So immediately, Dr. Irani was the managing director of at that time of the Tata Steel. He said, "You are from the Sagar." I said, "Yes, Sagar, yes, sir." So he immediately told me that I am also a graduate of geology, because I have done my graduation from Nagpur University, because I haven't got the admission in the M.Tech classes of the Sagar University, and I was denied on the basis because my application was late by Professor W.D.F.S. So these are the field, these are the things which I always remember, and I always remember my university, because this university, many of you may know me, that I belong to Sagar, and the first nail, I think, was hit by my grandfather, rather,
in this particular university, when he was he's a supplier, we are known, everybody, some of you may know me, that we are the oldest supplier of the hardware in Sagar. So with this word, I again thanks the university for honoring this particular junction. Thank you very much. Thank you so much, sir. An ignited mind is the most powerful weapon. And I repeat, an ignited mind is the most powerful weapon on the earth, above the earth, and under the earth. And an ignited mind is what we've got in front of you, sir. And for this, you have our wholehearted appreciation. As you were saying, I am sure that all of us became nostalgic, going down the memory lane and thinking of the days when we started our journey. I remember 15 years back when I started my dating journey. What was I? A young, vibrant, dynamic person, teacher full of possibilities. But who transformed me into teachers? It is you, dear students. I always believe, and I have come to know through personal experience, that it is the questions of you students who basically make us teachers. So I take this moment to thank you also. So please let us celebrate the students who are so instrumental in making us the teachers. Please. I am sure that all of you are having so many thoughts, so many words you would want to share with us. I wish we had time to listen to all of you. But then yes, we have here today with us Professor Anil Kumar Jain, sir. Professor Jain, head of the Department of Education, is also director of the IQAC of the university, and he is the chairman of SEDG Cell. So I request him to please come here, and friends, he would share a poem of his own written by him. So yes, sir, please welcome. प्रातस्मरणीय डॉक्टर गौड़, देश के लब्ध प्रतिष्ठित शिक्षाविद मंचा सिंह, फॉर्मर चांसलर प्रोफेसर जानी, वाइस चांसलर प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता, वात्सल्य मूर्ति मुझे हमेशा दिखाई पड़ती हैं आप में, शिक्षाविद के साथ संवेदनाएं, संवेग क्रियाकलापों में जब प्रशासक की दिखाई पड़ती हैं तो शिक्षा के मंदिर एक नई आभाएं बिखेरती हैं। मेरा ऐसा मानना है इस सृष्टि का रचयिता तो ईश्वर है, कि सृष्टि को चलायमान करने वाला संपूर्ण मानव शक्ति का निर्माता और कोई नहीं, वो शिक्षक है। और यदि शिक्षक को संपूर्ण विश्व, संपूर्ण समाज उसी सम्मान के साथ याद करे तो शिक्षक दिवस से बड़ा कोई त्यौहार नहीं हो सकता। यही एक ऐसा मात्र त्यौहार है, यही ऐसा एक मात्र पर्व है जो किसी जाति, समुदाय, संप्रदाय सबसे ऊपर है। यही सोचकर एक शिक्षक के रूप में कभी कभी कलम चल जाती है। मेरी पहली रचनाएं लिखता हूँ, मैडम ने विश्व पुस्तक दिवस मनाया था तब मेरी पहली रचना, उसी समय जब 15 मिनट का समय आपने दिया था पुस्तकें पढ़िए, तब पहली रचना बनी थी, लेकिन वो प्रस्तुत उस समय अवसर नहीं मिला। लेकिन आज उस रचना को प्रस्तुत नहीं करूँगा, कुछ कलम चली शिक्षक के लिए। अभी सभी हमारे शिक्षक जिनने अपना पूरा जीवन काल लगाया और उस जीवन काल को उसी की संस्था सम्मानित करे, उससे बड़ा कोई क्षण नहीं हो सकता, उससे बड़ी कोई अनुभूति नहीं हो सकती कि मेरा परिवार मुझे आज भी सम्मानित करता है और समाज भी सम्मानित करता है। लेकिन विकास की दौड़ में कहीं कहीं हम शिक्षक और शिष्य के भीतर जो संवाद, जो संवेदनाएं, जो समझ, जो बॉन्डिंग की हम बात करते हैं, कहीं थोड़ी थोड़ी कम तो नहीं होती जा रही? और अगर कम होएंगी तो समाज किस रूप में बनेगा? ये कुछ पीड़ाएं मेरे मस्तिष्क में जन्म ली
और एक रचना बनी जिसको आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। गूगल ज्ञान के जाल में ढूंढ रहा हूँ अस्तित्व अपना। गूगल ज्ञान के जाल में ढूंढ रहा हूँ अस्तित्व अपना। कृत्रिम बुद्धि की आहट में ढूंढ रहा हूँ वास्तविक बुद्धि के अस्तित्व को। कृत्रिम बुद्धि की आहट में ढूंढ रहा हूँ वास्तविक बुद्धि के अस्तित्व को। मेरा हृदय संशय से भरा मुझसे पूछता है। मेरा हृदय संशय से भरा मुझसे पूछता है, क्या शिष्य की अभिलाषाएं कहीं खो रही हैं? मेरा हृदय संशय से भरा मुझसे पूछता है, क्या शिष्य की तार्किकताएं कहीं खो रही हैं? क्या शिष्य एवं शिक्षक के स्पंदन कहीं खो रहे हैं? क्या अभिभावक बालक की आत्मीयताएं कहीं खो रही हैं? मेरा हृदय संशय से भरा मुझसे पूछता है, इस कल्पना जगत की इस दुनिया में मेरा खोया हुआ शिष्य कहाँ से लाऊं? कल्पना जगत की इस दुनिया में मेरा खोया हुआ शिष्य कहाँ से लाऊं? चकाचौंध की इस दुनिया में शिष्य की संवेदनाएं कहाँ से लाऊं? महत्वाकांक्षाओं के इस जाल में अभिभावकों की आत्मीयताएं कहाँ से लाऊं? मेरा हृदय संशय से भरा मुझसे पूछता है, कृत्रिम बुद्धि से पल्लवित होने वाली ये पीढ़ी क्या भावनाओं को निर्मित कर पाएगी? कृत्रिम बुद्धि से पल्लवित होने वाली ये पीढ़ी क्या भावनाओं को निर्मित कर पाएगी? क्या संवेदनाओं को जगा पाएगी? क्या हृदय से उठने वाली पीड़ाओं को अनुभूत कर समझा पाएगी? क्या शिक्षक शिष्य के मध्य बनने वाले आत्मीयबंध को बना पाएगी? यदि नहीं तो किस संस्कृति की कल्पना करूं, किस समाज की रचना करूं? मेरा हृदय संशय से भरा मुझसे पूछता है, लेकिन आत्मविश्वास से सरोवर मेरे भीतर का शिक्षक, लेकिन आत्मविश्वास से सरोवर मेरे भीतर का शिक्षक मुझसे कहता है, तुम सशक्त हो तुम्हारा शिष्य भी सशक्त होगा। तुम सशक्त हो तुम्हारा शिष्य भी सशक्त होगा। यदि तुम ऊर्जावान हो तो तुम्हारा शिष्य भी ऊर्जावान रहेगा। यदि तुम ज्ञानवान हो तो शिष्य भी ज्ञानवान रहेगा। यदि तुम जिंदा दिल हो तुम्हारा शिष्य भी जिंदा दिल रहेगा। दुनिया की कोई कृत्रिम बुद्धि किसी वास्तविक बुद्धि को न कभी मात कर पाई है न कभी मात कर पाएगी। फिर क्यों विलाप करते हो? तुम्हारा स्नेहिल संवेदन शिष्य न खोया है न खोएगा। क्यों विलाप करते हो? वह कभी खोया है न खोएगा। इसी शब्दों के साथ सभी शिक्षकों को प्रणाम। थैंक यू सर। Sir is saying he definitely raises a very important questions, the questions which have been perturbing all of us. But then I am full of conviction about one thing, that when all the din and noise of the day is done, a teacher will find his way, as you said, to nurture and shape the civilization again. And to the students, I can only say that there is a famous quotation in Kathopanishad. The hymns from Upanishad are Uttisht, Uttisht Jagrat Prapya Varan Nibodhat. Basically, Nachiketa jab Yamraj ka rasta dhoon raha hai. क्यों? क्योंकि उसके पिता ने उसको यम को दान दे दिया है। अब ये कहानी मैं छोड़ रही हूँ, आप पता करिए, है ना। मैं हमेशा अपने विद्यार्थियों को कहानियाँ आधी ही बताती हूँ। उद्देश्य होता है कि वो अपनी खोज में कुछ और भी नई कहानियाँ सुने। तो श्लोक है, उत्तिष्ठ जागृत प्राप्य वरान्य बोधत क्षुरा सन्नधारा निशिता दुरत्य दुर्गम पथय तत्कवयो वदन्ते। What does it mean? Awake, arise, approach the great and learn. If you really wish to learn, if you really wish to become wise, the path, the formula remains one. Awake, arise, approach the great and learn. Like a sharp edge of the razor is the path, because paths to knowledge is not easy to tread, right? So it is very difficult to cross.
Now, friends, it is with great enthusiasm and sincere delight that I invite our distinguished leader, Honorable Vice Chancellor Professor Neelima Gupta Madam, for her presidential address. Professor Gupta's vision and guidance continue to elevate our university to great heights. Madam, please. The chief guest of today's very important and auspicious day, that is the Teachers' Day, our former Chancellor of the University, Professor Balwant Rai Shanti Lal Jani. The Director of Faculty Affairs, Professor Ajit Jaiswal. And we have a variety of teachers who are present here. They may be our guest faculties, they may be our contractual teachers, they may be our assistant professors, they may be our associate professors, they may be our professors, they may be our directors, they may be our professors who are holding various other responsibilities as well, but above all, they are teachers. And of course, our dear students who are also present here, I was a little afraid कि जयसवाल जी ने ऐसा तो नहीं किया कि सारे टीचर्स को बुला लिया और स्टूडेंट्स नहीं आए तो टीचर्स बात किससे करेंगे, क्योंकि टीचर्स ना बिना स्टूडेंट्स के अधूरे रहते हैं. आई रिमेंबर माय ओल्डन डेज व्हेन आई बिकेम अ लेक्चरर इन अ स्टेट यूनिवर्सिटी एंड आई वाज द फर्स्ट अपॉइंटी ऑफ दैट यूनिवर्सिटी, फाउंडर मेंबर ऑफ द डिपार्टमेंट. फेब्रुवरी में आई ज्वाइन करने के बाद लगा ही नहीं कि हम टीचर हैं, और तैयारी में लग गए कि कैसे हम डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश करेंगे. एंड वी वर लुकिंग फॉरवर्ड टू, यू नो व्हाट, वी वर लुकिंग फॉरवर्ड टू द डे व्हेन द स्टूडेंट्स विल टेक एडमिशन. एंड व्हेन आवर स्टूडेंट्स टुक एडमिशन इन द डिपार्टमेंट, व्हेन वी फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्टेड आवर एमएससी क्लासेस, व्हेन फर्स्ट ऑफ ऑल, बिकॉज एज आई टोल्ड यू इट वॉज अ न्यू डिपार्टमेंट एंड द प्लेसिंग ऑफ द ब्लैक बोर्ड, इट वॉज नॉट अ ब्लैक बोर्ड. जो आप देखते हैं ना काले रंग का जो चार्ट आता है उसमें डोरी लगी रहती है, उसको कील से टांग दिया जाता है, तब तक ब्लैक बोर्ड भी नहीं आया था. तो एक स्टूल पर चढ़कर उसको चढ़ाया और वो टांग कर बच्चों को बिठाकर एक चौक हाथ में लेकर और रजिस्टर हाथ में लेकर वो एक जो फीलिंग आई, पहली बार एहसास हुआ कि आज से मैं एक टीचर हूँ. अ टीचर इज नोन बाय अ चॉक एंड डस्टर, जिसको हम पुराने टाइम से ही हम देखते चले आ रहे हैं, लेकिन उससे पहले भी आज में मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि कुछ टीचर्स यहाँ अपनी गुरुकुल परंपरा में आए जो भारत के लिए जाना जाता है. जैसे जानी साहब ने अभी कहा कि वी आर नोन फॉर आवर ट्रेडिशन, वी आर नोन फॉर आवर कल्चर, कि जब हम अपनी ट्रेडिशनल इंडियन ड्रेस में हम अपने छात्र छात्राओं को पढ़ाया करते थे. इट वॉज नॉट ओनली कि हमने ड्रेस इंडियन पहनी है, बट इट वॉज दैट आवर स्टूडेंट्स ऑल्सो लर्न दैट कल्चर. आवर स्टूडेंट्स ऑल्सो कम टू नो वेयर वी बिलोंग टू. आवर स्टूडेंट्स कम टू नो दैट वॉट वी हैव टू बिकम इन फ्यूचर. इसी के साथ जब टीचर ब्लैक बोर्ड की तो बहुत बाद की बात आई, पहले तख्ती हुआ करती थी और उस पर चौक से हम लोग लिखा करते थे. अगर पुराने आप गांव के सीन्स देखिए, पुरानी मूवीज़ में देखिए, तो एक कंसेप्ट था मास्टर जी, एंड दैट मास्टर जी हैड दैट पीस ऑफ स्लेट एंड अ चौक, और वो हर बच्चे को उस पर लिख लिख कर सिखाया करते थे. लेकिन कंसेप्ट वही था, वो एक टीचर का कंसेप्ट था. एंड विद द पैसेज ऑफ टाइम धीरे धीरे टीचर्स में इवोल्यूशन होता चला गया, और वो इवोल्यूशन ऐसा हुआ कि वो जो पुराना एक कंसेप्ट एक ब्लैक एंड बोर्ड वाले टीचर्स, सो आई थिंक ऑल ऑफ अस हैव क्रॉस दैट स्टेज, बट ग्रेजुअली वी स्टार्टेड इवॉल्विंग एंड नाउ हैज़ कम अ डे व्हेन व्हेनेवर वी गो टू अटेंड मीटिंग्स, व्हेनेवर वी गो टू मेक आवर प्रेजेंटेशंस, व्हेनेवर इवन व्हेन वी गो टू आवर क्लासरूम, हमारे पास चॉक एंड डस्टर शायद ही कभी होता हो, एक लैपटॉप ज़रूर हम लोग बगल में लेकर हम लोग चलते हैं. तो टीचर तो हमारा इवॉल्व कर गया, लेकिन जो टीचर का एक कंसेप्ट है कि हाउ वी हैव टू
टीच अवर स्टूडेंट्स. जानी साहब ने बड़ा अच्छा एग्जाम्पल एक दिया एंड आई सॉ दैट एवरीबडी वॉज अम्यूज कि हम जो एक बच्चे को ए डबल प्लस लाना सिखा रहे हैं तो क्या वो वाकई में ए डबल प्लस सिटीजन भी बना है. आवर एम हियर शुड बी दैट इट इज़ नॉट ओनली द मार्क्स विच मैटर. कई बार कहा जाता है कि जब हम टीचर को अपॉइंट करते हैं और प्रिंसिपल या वाइस चांसलर कहते हैं ये मेरे टीचर का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, इसका जो स्टूडेंट्स है 100% रिजल्ट आया, और उस 100% रिजल्ट में नौकरी कितने बच्चों ने पाई, कितने अच्छे सिटीजन्स बने, क्या इसका भी कोई हमारे पास पैरामीटर है? हमारी सही शिक्षा, हमारी असली शिक्षा वही है जब हम अच्छे सिटीजन्स को, अच्छे नागरिक को हम पैदा कर सकें. नाउ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हैज़ कम और इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में हम होलिस्टिक डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं. वी आर टॉकिंग अबाउट मॉडिफाइंग आवर एंटायर एजुकेशन सिस्टम. वी आर टॉकिंग अबाउट मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन. वी आर टॉकिंग अबाउट इंटर डिसिप्लिनरी एजुकेशन. एंड वेन एवर वी टॉक अबाउट दीज मॉडिफिकेशंस इन आवर एजुकेशन सिस्टम, पिस्ता कौन है? टीचर. आप सब कुछ क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि टीचर एनईपी आया फौरन एक वाइस चांसलर ने कमेटी बना दी कि चलिए एनईपी का आप लोग पूरा का पूरा सिलेबस बनाइए, पिस रहा बेचारा टीचर. जब आया कोई भी नया कंसेप्ट कि अब हमें पावर पॉइंट से कुछ सिखाना है, उसके लिए तो सबसे बड़ा टीचर कोविड था. मैं उन्हीं को सबसे बड़ा टीचर मानती हूँ. उससे पहले आप लाख किसी टीचर से कहते रहिए कि आप ज़रा सा पावर पॉइंट से प्रेजेंटेशन बना लीजिए, स्पेशली द आर्ट्स टीचर्स दे विल काइंडली एक्सक्यूज मी. साइंस वाले तो फिर भी थोड़ा बहुत कर लेते थे, वो बेचारे कंप्यूटर ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी कि क्यों हम कंप्यूटर को यूज़ करें. लेकिन आज कोविड टीचर ने इतना अच्छा सिखा दिया कि हम सब के सब हम ऑनलाइन हो गए. हम सारी अपने जितने भी टॉपिक्स हैं, अपने क्लासेस हैं, सब सक्षम हो गए और इतने सक्षम हो गए कि अब हमें ऑनलाइन टीचिंग ही ज़्यादा अच्छा लगने लगा. अब हम सोचने लगे कि हम ऑनलाइन टीचिंग ही, जब मैंने यहाँ ज्वाइन किया, जब मैं पहली बार यहाँ आई कैंपस में घूमी, ना मुझे टीचर दिख रहा है ना मुझे बच्चे. मैंने कहा कि ये कैसा यूनिवर्सिटी चल रही है, आई डोंट फाइंड एनी टीचर्स और एनी स्टूडेंट्स हियर. तो जब मैंने पूछा कि क्या चल क्या रहा है यहाँ, वेयर आर द टीचर्स, वेयर आर द स्टूडेंट्स, बोले मैडम सब ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं यहाँ. मैंने कहा एग्जामिनेशन कैसा हुआ भाई, कॉपी का कंट्रोलर साहब बैठे. मैंने कहा कि कॉपी, मैडम ऑनलाइन एग्जामिनेशन चल रहा है. मैंने कहा यहाँ तो सारी चीज़ें ऑनलाइन होगी, बड़ा मॉडिफाइड हो गई ये यूनिवर्सिटी. लेकिन मुझे कुछ ऑनलाइन सिस्टम ज़्यादा पसंद नहीं आता है. फर्स्ट वीक मैंने एमएससी के पोस्ट ग्रेजुएशन क्लासेस, मैंने कहा ये सब ऑफलाइन होंगे. मैंने कहा देख तो लूँ, नई नई आई थी, व्हाट इज़ द रिस्पांस ऑफ द टीचर्स, सही सलामत चल गई. नेक्स्ट वीक मैंने यूजी की क्लासेस भी शुरू कर दी. मैंने कहा एवरीबॉडी विल कम टू द क्लास. आई डोंट गेट द कंसेप्ट ऑफ अ टीचर हु इज़ नॉट प्रेजेंट इन द क्लास. ऑनलाइन टीचिंग की हम बात करते हैं, ऑनलाइन टीचर्स तो बन गए ना, AI के टीचर्स भी बन गए. हैव दे बीन सक्सेसफुल? केरला में टीचर बनाई गई हैं, महिला साड़ी पहन के आती है मेरी तरह, क्लास लेती हैं, पढ़ाती हैं, 8 लैंग्वेजेस में बात करती हैं, सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा लेती हैं. लेकिन क्या जो अभी जानी साहब कह रहे थे, क्या उस टीचर में धर्म है? क्या उस टीचर में कर्म है? क्या उस टीचर में मर्म है? नहीं ना, वो सिर्फ आप सब में है. जब आप स्टूडेंट्स से अपनी बात करते हैं, जब आप अपने स्टूडेंट्स के साथ इंटरैक्ट करते हैं, जब आप अपने स्टूडेंट्स का फेस का एक्सप्रेशन देखते हैं, जब आप वो छात्र आपसे क्वेश्चन पूछता है, यही तो है. आप ऑनलाइन टीचिंग में क्या करते हैं, उन खिड़कियों में से बच्चों को झांकते हुए देखते हैं. सिर्फ खिड़की बनी हुई है, उनमें से बच्चे का चेहरा दिख रहा है, और वो तभी तक दिख रहा है जब तक सर या मैडम दिख रहे हैं. सर या मैडम गायब हुए तो उनका भी वीडियो ऑफ हो गया, वो भी चले गए कहीं. So this is not the proper way unless, as it was being said, that we must have an eye-to-eye contact with the students. और हम student को देखकर भी पहचान लेते हैं कि हमारा student कितनी हमारी बात समझ रहा है. क्योंकि एक teacher में एक और मैं बहुत खास बात समझती हूँ जो आपको सिर्फ offline teaching में ही मिलेगी. हमारे पास आज आप जानते हैं, हम लोग वी आर टॉकिंग अबाउट इंक्लूसिवनेस, इंक्लूसिवनेस दैट वी आर टेकिंग ऑल कैटेगरीज ऑफ स्टूडेंट्स हु आर प्रेजेंट इन द क्लास. आपके पास एक टॉपर ऐसा स्टूडेंट भी है जो बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी से, बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट से आ रहा है, वो पढ़ रहा है. एक मीडियोकर भी है. ड्यू टू आवर डिफरेंट पॉलिसीज वी हैव टू टेक एडमिशन ऑफ अ वैरायटी ऑफ स्टूडेंट्स हु आर प्रेजेंट इन द क्लास. एक अच्छा टीचर वो है जो हर टीचर की ज़रूरतों को समझता है,
वो एक अच्छा टीचर हर एक की रिक्वायरमेंट को साथ में लेकर चलता है और इस तरह से पढ़ाता है कि बच्चा अपना सेटिस्फाई होकर वहाँ से चला जाता है। इस तरह के हमारे शिक्षक होते हैं एंड आई थिंक दे हैव अ वेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी विच दे आर ट्राइंग टू फुलफिल, बट एज आई वॉज टेलिंग यू दैट नाउ द चैलेंजेस फॉर द टीचर्स आर वेरी मैनी। हम उस एक ट्रांजिशन के पीरियड में चल रहे हैं इस समय। ऑफकोर्स देर हैव बीन ट्रांजिशन ऑल द टाइम, बट द ट्रांजिशन विच इज़ प्रेजेंट राइट नाउ आई थिंक दैट इट इज़ द बिगेस्ट ट्रांजिशन एंड द बिगेस्ट चैलेंज विच इज़ प्रेजेंट टूडे, बिकॉज वी आर नाउ मूविंग टूवर्ड्स द होलिस्टिक टाइप ऑफ एजुकेशन सिस्टम। और उसमें अब हमारे टीचर्स को बहुत सी चीज़ें खुद को नहीं मालूम थी, लेकिन अब उन्हें उसको अडॉप्ट करना पड़ रहा है। उन्होंने ऐसा कोर्स नहीं पढ़ा जो उन्हें अब अपने सिलेबस में लेकर आना पड़ रहा है। सिलेबस में ही नहीं आना पड़ा, उनको पढ़ाना भी है उसे। इस तरह के कोर्सेज सारे आ गए। अब हमने पहले कभी आपने सुना था कि एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्सेज हम चलाएंगे, स्किल एनहांसमेंट कोर्सेज हम चलाएंगे, वैल्यू एनहांसमेंट हम कोर्सेज चलाएंगे, समझ में नहीं आता था कि हैं किस तरह के कोर्स। अभी इत्तेफाक से yesterday we had a meeting in Delhi which was organized by the University Grants Commission. उसमें institutional development plan की बात चल रही थी कि कैसे institution अपने develop कर सकते हैं in the future. तो उसमें UGC ने एक regulations बना दिए, हमारे पास भी आ गए और कहा, सारी university से कहा गया कि अपना plan बनाइए, institutional development plan. लेकिन कितनी यूनिवर्सिटीज़ में बनाया, दैट्स अ वेरी बिग क्वेश्चन मार्क। और जब पूरे दिन कल डिस्कशन होता रहा, हम लोग की काफ़ी इंटरेक्शंस हुए एंड व्हेन इट वाज अ डिस्कशन पीरियड एंड पीपल वर गिविंग मेनी थॉट्स टाइप्स ऑफ आइडियाज एज टू हाउ वी कैन प्लान आवर इंस्टीट्यूशंस, तो मैंने सोचा कि ये लोग सब थियोरेटिकल बात कर रहे हैं। ज़्यादातर वाइस चांसलर जो आते हैं वो कहते हैं 3 साल का मेरा टेन्योर है, मैं चला जाऊँगा, मुझे क्या, 5 साल का मेरा टेन्योर है, मैं चलाऊँगा, फिर क्या। तो वो अपने हिसाब से अगर कोई भी चीज़ प्लान करता भी है, सपोज़ वी हैव अ प्लान और उसने कहा कि मैं ये बिल्डिंग यहाँ बनाऊँगा, उसने प्लान बना के छोड़ दिया, जो अगला वाइस चांसलर है, अरे ये कहाँ मैडम ने कौन सी ये जगह बना दी, ये यहाँ पर तो बिल्कुल ठीक नहीं लगी, उसने लेकर दूसरी जगह बना दी। वाई? बिकॉज वी डू नॉट हैव एनी इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट plans and in doing so we must have, फिर क्या हुआ, फिर वो टीचर्स का रोल आ गया कि हम टीचर्स कैसे अपने इंस्टीट्यूशन का एक सपना देख सकते हैं कि हम अपने इंस्टीट्यूशन को उस तरह से बनाएं जो आगे आने वाले, इट शुड बी अ लॉन्ग टर्म प्लान, ये नहीं अगले साल के लिए, 10 साल के लिए, 20 साल के लिए। अभी जैसे हमारा टारगेट है 2047, तो उस 2047 के लिए हमें किस तरह से प्लान करना है, और एक गुरु से विश्व गुरु के कंसेप्ट तक हमें पहुँचना है। गुरु तो हम थे ही, और विश्व गुरु का एक सपना है माननीय प्रधानमंत्री जी का, तो इस ट्रेडिशन ट्रांजिशन में हम कैसे गुरु से विश्व गुरु बन जाएंगे, इसमें भी हमें ही सोचना है। लेकिन उसी के साथ साथ व्हाट आई फील पर्सनली एंड आई एम शेयरिंग विद यू दैट वी हैव टू हैव अ लॉट ऑफ क्वालिटेटिव एज वेल एज क्वान्टिटेटिव एनहांसमेंट इन द टीचर्स। कहीं शिक्षक कम है, हम भी ये देख रहे हैं हमारे कई विभागों में कम है, पूरी कोशिश की जा रही है कि ये शिक्षक आ जाएं। आज भी हम देख रहे हैं हमारे बहुत से नए शिक्षक यहाँ पर हैं और भाग भी ले रहे हैं। और उसी के साथ साथ क्वालिटी ऑफ द टीचर्स, बोथ ऑफ देम आर इम्पॉर्टेंट सो दैट वी मीट आउट द टारगेट्स विच हैव बीन लेड डाउन हियर। तो इस दिशा में हम लोग सब काम कर रहे हैं। और डॉक्टर राधा कृष्णन जी की एक फिल्म आज दिखाई गई, बहुत सी बातें सुनी थी कि कैसे ये टीचर्स डे शुरू हुआ, लेकिन मुझे लगता है कि आज ये फिल्म देखने के बाद हमें एहसास हुआ कि एक सामान्य सा बालक, चाहे वो डॉक्टर राधा कृष्णन हो जो कहाँ ऊंचाइयों तक पहुंच गए, चाहे हमारे अपने सर डॉक्टर हरि सिंह गौर हों जिन्होंने सागर में ही जन्म लिया और वो भी हमारे लिए एक ऐसी मिसाल बने हैं कि आज हम सभी चाहते हैं कि हम उन्हीं के पद चिन्हों पर हम चलते रहें। इस तरह से हम लोग शिक्षा के जगत में निरंतर हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। मुझे बहुत खुशी है, यदि मैं अपने यहाँ के टीचर्स की बात करूँ तो हमारे यहाँ के टीचर्स में इतनी वैरायटी है, जानी साहब तो खुद जानते हैं एंड आई थिंक यू हैव सीन ऑल आवर टीचर्स इन ऑल आवर प्रोग्राम्स, अ वैरायटी ऑफ टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज़ विच दे आर परफॉर्मिंग, चाहे वो एकेडमिक्स की एक्टिविटीज़ हों। और अब आपको मालूम है, एक दिन मिनिस्ट्री का पत्र आता है, एक दिन UGC का पत्र आता है, कभी कहते हैं ये कमेटी बना लो,
और कभी कहते हैं ये कमेटी बना दो, और हमारे पास क्या चाह रहा है, हम तो अल्टीमेटली शिक्षकों को ही ढूंढते हैं। फौरन हम बैठ जाते हैं, रजिस्ट्रार को बुलाते हैं और बैठ के कि ये इस शिक्षक को कार्य दे दो, ये इस शिक्षक को कार्य दे दो, एंड देन दे फॉर्म देयर कमिटीज एंड दे आर डूइंग इट वेरी ब्यूटिफुली। तो ये तो रहा एकेडमिक्स एंड रिलेटेड एक्टिविटीज़ विच आर गोइंग ऑन इन द यूनिवर्सिटी, एंड हु आर प्लेइंग द मेजर रोल, इट इज़ द टीचर्स हु आर प्लेइंग द मेजर रोल। इसी के साथ कोई यूथ फेस्टिवल है, कोई स्पोर्ट्स की एक्टिविटी है, कोई मान लीजिए डिग्नेटरी यहाँ आ रही है, एंड आई एम वेरी हैप्पी एक एक दिन के नोटिस पर इन लोगों ने इतने अच्छे प्रोग्राम कर दिए हैं कि ऐसा लगता था जब प्रोग्राम होता था कि पता नहीं आपने महीनों इसकी तैयारी की होगी, बट आवर टीचर्स आर सो टैलेंटेड, उनको बता दीजिए बस और उसके बाद दे आर रेडी टू डू ऑल द एक्टिविटीज़। आप सभी जानते हैं गौर जयंती हम लोग बहुत धूमधाम से मनाते हैं। जब पहली बार मेरे आने के बाद गौर जयंती हुई, हमने कहा हम पूरे सप्ताह का पूरा एक प्रोग्राम बनाएंगे, अलग अलग तरह के इवेंट्स रखे गए, लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि हमारे शिक्षकों के अंदर बहुत सा हुनर छुपा हुआ है। दबे मन से एक शिक्षक ने कहा कि मैडम यदि आप कहें तो क्या हम लोग भी एक कार्यक्रम रख लें एक दिन। हमने कहा सच्ची क्या बात है, एंड आई मस्ट टेल यू दैट दैट प्रोग्राम वॉज अ बम्पर प्रोग्राम। वो रात तक चलता रहा। मुझे ये खबर आई कि वो तो प्रोग्राम ही नहीं एंड कर रहा है। तो इस तरह से जो पहले साल हम लोग बुलाकर और रुपए देकर यहाँ पर कार्यक्रम कराया करते थे, वो कंसेप्ट ख़त्म हुआ, एंड नाउ वी हैव बिकम सेल्फ सफिशिएंट। हमारे सभी काम हमारे शिक्षक ही करते हैं। अभी जैन साहब कुछ कह रहे थे, वो मेरे अभी तक नहीं गले उतर रहा है, तो मैं जाने से पहले उनकी बात का ज़रूर जवाब देकर जाऊंगी। उन्होंने कहा अपने ही लोग कैसे सम्मान कर रहे हैं। कुछ शिक्षक आए मेरे पास जो रिटायर हो रहे थे, उन्होंने कहा मैडम इतने साल हमने यहाँ पर काम किया, विभाग वालों को देखिए एक कप चाय के लिए नहीं बुलाया उन्होंने हमें, अब हम जा रहे हैं उन्होंने पूछा ही नहीं। मैं कहा कहीं ऐसे हमारे टीचर्स वाइस चांसलर के लिए, यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ना कह दें कि हमने इतने साल काम किए, इन्होंने तो हमें पूछा ही नहीं। हम पूछ रहे हैं डॉक्टर साहब, और कोई बात नहीं, हम सिर्फ आपको पूछ रहे हैं। आपने बहुत और आपकी सेवाओं को अप्रिशिएट करें, कोई आपका ऐसा लास्ट डे नहीं है। यू आर नॉट लीविंग दिस यूनिवर्सिटी, यू आर नॉट लीविंग दिस डिपार्टमेंट, और आप मुझे मालूम है बहुत रेगुलरली आते हैं, मैं आऊँगी डिपार्टमेंट में, अब भी आपको देखूँगी वहाँ पर काम करते हुए, आई एम क्वाइट कॉन्फिडेंट। दूसरी तरफ ये तो यहाँ यूनिवर्सिटी का एग्जाम्पल रहा, जो आपने घर की बात कही, हमारे घर में भी बच्चा कोई अच्छा काम करता है, बाहर वाला इनाम देने नहीं आता है, हम ही पेरेंट्स उसको इनाम देते हैं, कहते हैं आज तूने बहुत अच्छा किया बच्चा, शाबाश, ये तेरे को इनाम मिल गया। तो ये इनाम मिला, और आप दूसरी तरफ आपको तो विजिटर अवार्ड भी मिला है। आप जब विजिटर अवार्ड लेकर आए और घर में घुसे, यदि सब मायूस होकर वहाँ पर बैठे रहते और आपको बधाई ना देते तो आपको कैसा लगता है? This is just an appreciation of what you have contributed so far. It is simply a phase, and we recognize all the services which have been rendered by our teachers here, chahe wo Professor Jain ho, chahe wo Professor Adil ho, chahe Dr. Lalit Mohan ji ho, jinhone bahut zimmedariyan sambhali. Aur ek cheez aur mere man mein aa rahi hai, wo aaj pata nahi kyun I forget that I am a vice chancellor, I am just feeling that I am a teacher amongst you. To as a teacher jo mere man mein bhav aa rahe hain wo main aapke sath share kar rahi hu. As a teacher, हम लोग जितने टीचर्स, मैं अपने आप को भी इंक्लूड करती हूँ, जब भी हम अपने छात्रों को पढ़ाते हैं, हम कहते हैं तुम अच्छे साइंटिस्ट बन जाओ, तुम अच्छे जियोलॉजिस्ट बन जाओ, तुम डॉक्टर बन जाओ, तुम इंजीनियर बन जाओ। हम में से कितने लोग ये सिखाते हैं तुम एक अच्छे टीचर बन जाओ? हम अपने क्रीडेंशियल्स में लिखते हैं हमने इतने PhDs प्रोड्यूस की, हमने इतने रिसर्च पब्लिकेशंस प्रोड्यूस किए, बट डू वी एवर राइट इन आवर CV दैट वी हैव प्रोड्यूस्ड सो मैनी गुड टीचर्स हु आर सर्विंग द नेशन? आज हमें टीचर्स की आवश्यकता है। कहते हैं नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन, एंड वी शुड लुक इन टू वॉट इज़ अ नेसेसिटी। जैसे डॉक्टर्स बन जाते हैं, डॉक्टर्स बनते हैं, बनना चाहिए, लेकिन उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत कहाँ है? गाँव में है, जहाँ पर अच्छे डॉक्टर्स नहीं हैं। डॉक्टर्स बनते हैं, वो शहर में आ जाते हैं। टीचर्स हमारे, आई वॉज वेरी हैप्पी जब प्रोफेसर आदिल वॉज टॉकिंग अबाउट डॉक्टर वेस्ट, ही वॉज सच अ टीचर दैट ही मेड सच गुड टीचर्स, जो आज हमारे सामने बैठे हुए हैं। हम भी इतने सक्षम हो जाएं कि हम भी, क्योंकि आज देश को अच्छे टीचर्स की ज़रूरत है।
आज देश को उन टीचर्स की ज़रूरत है जो हमारे राष्ट्र का निर्माण कर सकें। आज हम राष्ट्र निर्माण की बात कर रहे हैं, सो लेट अस ऑल्सो ऑन दिस टीचर्स डे, 5 सितंबर को मनाया जाता है ये टीचर्स डे, लेकिन मैं चाहती हूँ कि हर दिवस एक टीचर्स डे के रूप में ही मनाया जाए। कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को आप देखते हैं, यहाँ पर इंजीनियर बनाए जाते हैं, यहाँ पर MBA की पढ़ाई कराई जाती है, यहाँ पर डॉक्टर्स बनाए जाते हैं। कोई हमें एडवर्टाइजमेंट ऐसा नहीं मिलता कि यहाँ पर आपको अच्छे टीचर्स बनाने के गुण सिखाए जाते हैं। कैन वी नॉट हैव अ डिफरेंट टाइप ऑफ सेल विच कैन एंड इट विल बी एन एग्जाम्पल फॉर ऑल द यूनिवर्सिटीज़। आई एम वेरी हैप्पी दैट आई एम एबल टू पार्टिसिपेट इन ऑल द नेशनल इवेंट्स। और अगर आप ऐसा सोचते हैं कि हम भी एक ऐसी सेल बनाएं जहाँ पर ये तो हम इसको वी आर गोइंग टू टेक अप द IDP ऑल्सो, बट इसी के साथ साथ कि हम कैसे अच्छे शिक्षकों को भी भविष्य में निर्माण कर सकें, आई विल फील वेरी हैप्पी। आई डू होप दैट ऑन दिस टीचर्स डे वी आर हियर विथ आवर फीलिंग्स रेस्पेक्ट फॉर द टीचर्स, जिसके लिए ये मनाया जाता है। टीचर्स रेस्पेक्ट ज़रूर दे डू डिज़र्व द रेस्पेक्ट, बट उसके साथ साथ ही हम हमेशा कहते हैं कि विद्यार्थी का काम है पढ़ना और शिक्षक का काम है पढ़ाना, लेकिन मुझे लगता है कि शिक्षक भी आजीवन एक विद्यार्थी है, क्योंकि जब तक वो पढ़ेगा नहीं वो अच्छा पढ़ाएगा नहीं। कुछ लोग अपने नोट्स बना लेते हैं, साल दर साल उनके वही चलते चले जाते हैं, लेकिन अच्छा शिक्षक वो है जब हर बार हर क्लास में जाने से पहले वो कुछ ना कुछ नया अपने छात्रों को बताए, जिससे कि एक छात्र ये ना कह सके कि मेरे पास तो पिछले साल के सर ने जो पढ़ाया था है मैं उसी से काम चला लूँगा। देयर शुड बी सम नॉवेल्टी इन यू, देयर शुड बी सम टाइप ऑफ इनोवेशन इन योर टीचिंग मेथड, एंड आई एम श्योर दैट द स्टूडेंट्स विल बी मोर एंड मोर अट्रैक्टेड towards your teaching, towards you as a person, and towards you as a society maker. Thank you very much. All good wishes on this very auspicious day of Teachers Day. Jai Hind, Jai Bharat, Jai Gaur. Thank you, madam. I am reminded of lines of John Quincy. Just one line. If your actions inspire others to dream more, learn more, do more, and become more, you are a true leader. You have found a true leader, ma'am, and for this you have our wholehearted appreciation. Now we continue this celebration by expressing our gratitude to our special guests. So I request our Honorable Vice Chancellor Professor Nirma Gupta Madam to please felicitate Professor Balwant Lal Shantilal Jani sir with shawl, shifal, bouquet as our token of love and gratitude for him. I request Rajneesh Agnihari sir to please read the letter. सम्मानीय महानुभाव, शैक्षणिक समुत्थान और शोध के क्षेत्र में नॉन मेसी ज्ञान का अनवरत सृजन करते हुए आपने भारतीय ज्ञान परंपरा को एक महत्वपूर्ण ज्ञानवृत्ति के रूप में समृद्ध किया है। आप एक अकादमिक सत्यान्वेषी के साथ साथ अद्वितीय शैक्षणिक प्रशासक के रूप में भी राष्ट्रीय स्तर पर अत्यंत समादृत रहे हैं। डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर के कुलाधिपति के रूप में आपने हमें निरंतर प्रेरित और प्रोत्साहित किया, और आपके सक्षम मार्गदर्शन में विश्वविद्यालय की अकादमिक एवं भौतिक अधोसंरचना में अभूतपूर्व श्रीवृद्धि हुई। समस्त विश्वविद्यालय परिवार आपके आत्मीय गरिमापूर्ण और श्रेष्ठतम नेतृत्व के प्रति अपनी भावभीनी कृतज्ञता व्यक्त कर रहा है। हम आपके क्रियाशील रचनात्मक जीवन और समुन्नत स्वास्थ्य की कामना करते हैं 5 सितंबर 2024 शिक्षक दिवस पर। धन्यवाद। Thank you, sir. Now I request Dr. Ajit Jaiswal, sir, to please felicitate our worthy Vice Chancellor, Professor Nilima Gupta, madam, with shawl, shifal, bouquet. And I request Rajneesh, sir, to please read the letter. सम्मानीय महोदया, शिक्षक दिवस पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं।
आप भारतीय अकादमिक जगत और शैक्षिक प्रशासन की स्वनाम धन्य हस्ताक्षर हैं। आपने अपनी उपस्थिति से ज्ञान विज्ञान और शोध संवाद के पारंपरिक स्थापत्य को नवोन्मेषी और नवाचारी बनाया है। आपके नेतृत्व में हमारा विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर के सपनों के वास्तविक ध्वजवाहक के रूप में स्वयं को परिभाषित कर नए शिखरों को छू रहा है। शिक्षक दिवस के अवसर पर एक श्रेष्ठ शिक्षक और कुलपति के रूप में आपको सम्मानित करते हुए विश्वविद्यालय परिवार गर्व की अनुभूति कर रहा है। हम आपके उत्तम स्वास्थ्य की कामना करते हैं 5 सितंबर 2024 शिक्षक दिवस पर। धन्यवाद। थैंक यू सर। थैंक यू मैम। नाउ आई इनवाइट माय वर्दी फैकल्टी कलीग डॉक्टर राकेश सोनी, कोऑर्डिनेटर कल्चरल काउंसिल, टू फॉर्मली प्रपोज द वोट ऑफ थैंक्स। सर। थैंक यू मैम। मैं आभार दो लाइन में ही करूँगा, लेकिन जो अभी सर ने बोला कि एक बच्चे की कहानी की, वो बहुत गर्व मैं जोर से बोलता था A++, तो आप हम सभी लोग आपको बताएं सर कि हम लोग बहुत गर्व के साथ बोलते हैं A+, क्योंकि हमारी यूनिवर्सिटी मैडम के नेतृत्व में A+ लिया है। तो आदरणीय मंचासीन अतिथि, सम्मानित हमारे सेवानिवृत्त शिक्षक, आयोजन समिति के समस्त शिक्षक छात्र और उपस्थित यहाँ सभागार में सभी हमारे अतिथि लोग, मैं सभी को विश्वविद्यालय परिवार की ओर से आभार व्यक्त करता हूँ। धन्यवाद। राष्ट्रगान के लिए हम आपके लिए सांकेतिक भाषा में भी राष्ट्रगान लाए हैं, टू सिंबलाइज हाउ वी आर नाउ फोकसिंग ऑन इंक्लूसिव एजुकेशन। जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उचकल बंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग, तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे, जाहे तव जय गाथा। जनगण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे माता की।